Hello viewers and welcome to Educational Journey. We are live again to answer your questions. Some students were asking us different questions in comments. So we are here to answer your questions once again in a live session. So you can write your questions and we will answer your questions. If you have any question regarding the University of Science and Technology or UST South Korea scholarship for the master's and PhD program, you can write your question. And even if you have any question related to Global Korea scholarship for the graduate degree programs, you can write your question. So I'm waiting for your questions and I will answer your questions one by one. So these two topics we will cover today. One is Global Korea Scholarship for Masters and PhD. And the other topic we will cover is University of Science and Technology Scholarship Program for the Masters and PhD and degree programs. So for the Global Korea Scholarship Program, you can apply to one of the two tracks. One track is university track application, and the second track is embassy track application. So you need to choose one track. You cannot apply through the both tracks, but you can only apply by one track. And this is a fully funded scholarship program where you will get 1 million Korean won for your master's or PhD degree program. And before starting your master's or PhD degree program, you are required to attend 1 year Korean language program at one of the universities in South Korea. And it is also covered by the scholarship. So they will cover your Korean class tuition fees, and they will also provide you the monthly stipend for living and food and other expenses. Proud Indian Anji, hello sir, hello. And we are waiting for your questions. You were asking us some questions last night, so you can write your questions now and I will answer your questions. The recently University of Science and Technology or UST Korea has announced its updated guidelines for the fall semester, and you can download it from their official website. And if you need any information regarding this scholarship, you can ask me. I have this file now, but I can find out the answer for your question. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, dear brother. Bhai, kaise hain aap? Theek hain. Habibur Rahman and Rifat Batul, assalamu alaikum sir. Wa alaikum assalam, Rifat Batul. I hope you will be fine. Yeah, I'm fine, and I hope you are doing well. Aap log apne questions put kar sakte hain. You can write your questions, even if you want to write your question in Hindi or Urdu, Roman Hindi Urdu, then it is also okay. So I will answer your questions in Urdu, Hindi or in English. Dear bro, I have already got acceptance from professor of UST. That's good. Then your chances for the scholarship are really high. So now you need to fulfill the requirements. Like the IELTS, a minimum 6 band is required, and the other required documents, and fill the application form on 18th March and do not wait for the last date. Start it as early as possible. Like they are going to open the application window on 18th of the March. So you should start your application by 19th or by the 18th March. So this is the updated schedule for the admissions at UST South Korea. Rifat Batul sir, jo scholarship form hai is par jahan surname likhna hai wahan kya likhna hai sir ji? Rifat Batul, for example, aapka naam Rifat Batul hai, sorry, Rifat Batul hai,
तो आपका जो सरनेम होगा वो लास्ट नेम होता है, बतूल जो है आपका नाम वो सरनेम होगा, एंड रिफत इज योर गिवन नेम। फॉर एग्जाम्पल, इफ योर नेम इज, और इफ यू आर अ बॉय एंड योर नेम इज मोहम्मद अली खान, देन खान इज योर सरनेम एंड मोहम्मद अली इज योर फर्स्ट नेम एंड दी मिडल नेम, सो यू कैन राइट इट। सर, इट्स मेंशन दैट वी कैन नॉट स्टेपल और पिन द डॉक्यूमेंट, सो डू वी हैव टू पुट देम विदाउट स्टेपल लाइक एज इट इज? यस, कीप द सीक्वेंस ऑफ द डॉक्यूमेंट्स एज गिवन इन दी चेक लिस्ट और डॉक्यूमेंट्स लिस्ट, बट डू नॉट स्टेपल इट। यस, यू कैन सेंड देम विदाउट स्टेपल और विदाउट एनी पिन, और यू कैन, यस इट इज ओके इफ यू वांट टू पुट इट इन अ सेपरेट एनवेलप, लाइक इफ यू कैन पुट इट ऑल द सेट्स इन डिफरेंट डिफरेंट एनवेलप्स एंड देन सेंड इट टू द अथॉरिटी इन वन बिग एनवेलप, इट इज आल्सो ओके, बट कीप द सीक्वेंस सेम एज इट इज गिवन इन द डॉक्यूमेंट्स चेक लिस्ट। लेट मी नो दैट हाउ कैन आई अप्लाई टू यूएसटी। हबीबुर रहमान, फॉर द एप्लीकेशन प्रोसेस आई एक्सप्लेन इट इन दी लाइव सेशन इन डिटेल, एंड अगेन आई कैन गिव यू द डिटेल एप्लीकेशन मैथड। इफ यू डाउनलोड दिस फाइल देन आई कैन एक्सप्लेन दिस नाउ। अप्लाई डॉट यू एस टी डॉट ए सी डॉट के आर इज देयर वेबसाइट, देयर यू कैन अप्लाई। सो यू नीड टू गिव यूर ई मेल एड्रेस एंड डेट बर्थ डेट, देन यू विल क्रिएट यूर अकाउंट देयर। सो यूज द करेक्ट स्पेलिंग फॉर यूर ई मेल एड्रेस एंड द एग्जैक्ट बर्थ डेट, सो दैट इन फ्यूचर यू डू नॉट फेस एनी प्रॉब्लम। देन आफ्टर क्रिएटिंग यूर अकाउंट और आफ्टर साइन अप, यू आर आस्क्ड टू फिल अ पर्सनल मेडिकल सेल्फ असेसमेंट एंड सर्वे, विच इज अ वेरी सिंपल, यस जस्ट यू नीड टू आंसर येस और नो, येस और नो, एंड देन एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीशन दे विल आस्क यू अबाउट यूअर स्कूल और कैंपस वेयर यू वॉन्ट टू स्टडी नाउ, यूअर इंटेंडेड और डिजायर्ड कैंपस और स्कूल, देन मेजर एंड डिग्री प्रोग्राम। डिग्री प्रोग्राम मीन मास्टर्स और पी एच डी और मास्टर्स लीडिंग टू पी एच डी, एंड मेजर इज लाइक केमिकल इंजीनियरिंग और बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग और समथिंग, एंड कैंपस इज लाइक केस्ट और क्रिक और किम और समथिंग। इन डिटेल आई कैन शो यू एट द एंड ऑफ दिस फाइल। एंटर ऑल इंफॉर्मेशन अकॉर्डिंग टू ऑनलाइन गाइडलाइंस, देयर इन द ऑनलाइन पोर्टल यू यू हैव सम गाइडलाइंस गिवन देयर, सेव देम व्हेन दे हैव बीन प्रॉपरली एंटर्ड। यू कैन सेव द फाइल और यू कैन सेव यूर इंफॉर्मेशन एंड देन यू कैन अगेन स्टार्ट नेक्स्ट डे और समथिंग, एंड एट द एंड यू नीड टू सबमिट इट। इफ यूर फैमिली वर्किंग एट यूएसटी कोरिया और समथिंग, इट इज नॉट रिलेटेड टू इंटरनेशनल स्टूडेंट्स एक्चुअली। डॉक्यूमेंट सबमिशन, आफ्टर दिस फॉर्म कंप्लीशन और एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीशन यू आर मूव टू द डॉक्यूमेंट सबमिशन इन सपोर्ट ऑफ एप्लीकेशन। सो द डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स और लिस्ट ऑफ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स इज गिवन, सो यू विल अपलोड दीज डॉक्यूमेंट्स एंड वन डॉक्यूमेंट शुड नॉट बी मोर देन 5 MB। बेस्ट वे इज टू स्कैन यूर डॉक्यूमेंट्स इन PDF फाइल और JPG, और इफ यू हैव एनी डॉक्यूमेंट इन वर्ड फाइल। सो दीज आर JPG एंड PDF आर द बेस्ट फाइल फॉर्मेट्स फॉर द एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट सबमिशन। Then upload all documents according to online guidelines and save them when they have been properly uploaded. After uploading your documents, you are asked to pay the application fees of US$30 or Korean won 35,000 via credit card. Then some detail is given that if you are outside Korea, you can use PayPal, or if you want to submit it from Korea or any of your friend can submit it from the Korea. They can submit it by this method. And then complete the application form. The admission application form has been completed. Make sure every information which is required you already have in your application form, and then your documents are uploaded, and then application fees is paid.
And then at the end of application, after paying the application fees and adding the name or something, you can directly submit this application. Complete admission applications can be printed out after application process has been completed. So you can also take the printout of this for the reference in future. Like when you will prepare for your interview, you need to remember what you your application documents contains, or what personal statement you have in your online application system, so that you can remember the major key points for this. GK स्कॉलरशिप में जो फॉर्म वन है उस पर हमारा नाम लिखा है। GKS में जो फॉर्म नंबर वन है उस पर हमारा नाम लिखा है। आपका नाम कहाँ पे लिखा है? लेट मी चेक। रिफत बतूल, दिस इज द चेकलिस्ट, दिस इज नॉट फॉर्म। सरनेम, डू नॉट डिलीट दिस, ओके? कीप इट हियर एंड राइट द रिफत एंड गिवन नेम बतूल। सॉरी, बतूल, सरनेम इज बतूल एंड गिवन नेम इज रिफत। So if you have passport, then your name is written first. It is surname and then given name. So Batul here. If your real name is Rifat Batul, then write Batul here and given name is Rifat. In form number one, you have surname, given name, and then birth date, country, age, citizen, male, female, and single or married, and parents' name is not required here in Rifat Batul. Parent या father का name यहाँ पे required नहीं है किसी भी form के अंदर। सिर्फ आपको उनकी citizenship proof करने के लिए documents भेजना है, उनका ID card हो English में, या उनका passport हो, या family registration certificate हो, इस तरह का कोई भी certificate जो आप उनकी citizenship मतलब proof करने के लिए कि they are not Korean citizen, तो वो भेजना है आपको। बाकी नाम नहीं लिखना यहाँ पे फिलहाल, यहाँ पे तो कोई ऐसे ऑप्शन नहीं है। ओ ब्रो, आई डोंट हैव आइल्स इंस्टेड ऑफ आइल्स, आई हैव इंग्लिश डोलिंगो सर्टिफिकेट, बट देयर स्कोर इज लेस 75 आउट ऑफ। आई थिंक दे आर नॉट टेकिंग दिस इंग्लिश टेस्ट और स्कोर, एंड द मेंशन्ड टेस्ट टाइप्स और इन द डिटेल्स दे मेंशन दैट टॉफल और न्यू TEPS और आइल्स, एनी ऑफ दीज थ्री इज ओके, इंटरनेट बेस्ड और पेपर बेस्ड और समथिंग, बट दिस डोलिंगो और समथिंग इज नॉट एक्सेप्टेड हियर, सो यू कैन नॉट अप्लाई विदाउट आइल्स 6 और टॉफल और न्यू टैप्स और TEPS, सो यू नीड दिस फर्स्ट एंड देन यू कैन अप्लाई। Am I eligible for master study? If you do not have any of these scores, academic, IELTS, or these scores, then you cannot apply. We cannot tie the set of GKS form. Yes, you cannot tie. Just maintain the sequence as given in the checklist. Here is the checklist. 1, 2, 3, 4, 5. And if anything is not related to you, just put a one line or cross it. Cross, like put a simple line here, straight line, that this is not related to you or this is not related to you. If it is required, like some things are mentioned, like these things, first, second, third, these are required for master leading to PhD. So it should be yes. And then letter of recommendation, yes, here tick mark. This is not required, just put a line like this, single line, and here also put a single line, and then check mark this one and check mark, and your bachelor's degree, or if you are a final year student, write here that expected graduation certificate or certificate of expected graduation, tick mark here, and bachelor's degree transcript, write 6th semester transcript or 7th semester transcript, and check mark here. And if you have master's degree or something, then also check mark or expected certificate, check mark here. For applicant's proof of citizenship document, check mark here. It should be attached.
applicants' parents' proof of citizenship should be included or attached with the documents. It must be within the documents. And then a simple line here, again line, and then a straight line here. It is not like required. So certificate of valid topic, mostly people do not have. So you can put just a simple line here. Certificate of valid English proficiency test. If you have IELTS, then put a check mark here, yes, otherwise no. Published book or research papers, so it is related to you, then check mark, check. And if you are sending passport copy, you can tick mark this one. So next question is related to, sorry, I am late. Rajana Yadav, we just started this session, and it is a basically question answer session for both the scholarship programs. I have a full or complete playlist for Global Korea Scholarship Program in my YouTube channel. So if you need detailed guidelines or something, then you can watch those videos. Otherwise, you can write your question related to Global Korea Scholarship, as well as you can write for the University of Science and Technology, UST South Korea Scholarship. So this scholarship or application for this scholarship will start on 18th March, and it will end, or its deadline is 8th April. So the process for UST Korea is completely online, and just one thing you can send offline or online. There are two options for that. One is the recommendation letter. So if you select the offline or hard copies of recommendation letters, then your recommender will, or you will send the hard copies of your recommendation letters. Otherwise, your recommender can submit it by the given link also. If you check the first option, then they will send an email and a link to your recommender, and your recommender can just fill that form online and he can submit there. So I will request you all to please like and share this video on your social media platforms so that others can watch us, and they can also like or subscribe. If you can like our video, it will be a good thing for us, and we will get some more motivation to guide you people. And also, if you haven't subscribed us, then please subscribe to our channel and share with your family and friends. So the next question about sir type of application kaun sa tick karna hai, maine journal ya science and engineering major of regional university, mera science subject hai. So it depends, like agar aapki aap university track mein apply kar rahi hain to aapko ye check karna hai inme se ek, theek hai, otherwise your journal hoga. Agar university track mein aap ye asal mein yahan se dekhna padega na आपको, मैं बार बार ऊपर नीचे इसलिए ये फाइल में जाता हूँ क्योंकि यहाँ चीजें मेंशन्ड है, वो फिर दिखाना पड़ता है फॉर रेफरेंस. जस्ट अ मोमेंट. यस, फॉर यूनिवर्सिटी ट्रैक यू हैव टू ऑप्शन, आइदर जर्नल और रीजनल साइंस एंड इंजीनियरिंग प्रोग्राम्स. फॉर पाकिस्तान देयर आर 6 जर्नल कोटा सीट्स एंड 3 फॉर द रीजनल साइंस एंड इंजीनियरिंग प्रोग्राम. सो टोटल 9 अवेलेबल स्कॉलरशिप्स फॉर द university track for Pakistan. Similarly for India, it is 19 for the journal quota and 11 scholarship for the regional science and engineering program, total 30. So if you are applying through the university track, then you can choose any of these. If your university is from this category, even then you B category is for regional plus journal. So even if you are selecting university from these universities, you can choose journal, or you can choose regional or science and engineering, any is okay. But if you are choosing or selecting university from this one, then your category will be journal. So remember this one. Here now, if you go to the form number, this one, journal or science and engineering. So if you select this one for the university track, then you can only select university from type A and type B. So both types are okay. But if you select this option for the university track, then you can choose or select a university from the type B universities. So this is the difference. Otherwise,
If you are applying for the embassy track, then it is okay. You can select journal. Do we have to sign all the documents or only the envelope? Only the envelope, like you do not need to sign the document, but your recommender will sign that document and he will put another sign or stamp on the sealed envelope where you have your recommendation letter. I don't have surname mentioned on my passport. Then you can write like what you can write. NA not applicable or something, or leave it empty, or put a simple line here and write your name here. So if it is really not on your passport. If I choose all three university from type B, should I check? Should I click on science major of regional university? My major is social welfare. No, then you cannot choose science and engineering. Like your major is social welfare, so you cannot apply to science and engineering. You can choose all three university from type B, Shavita Namdeo. You can choose all three university from type B, but you cannot select science and engineering major. Like this program, desired field of study, or I'm sorry, type of application. Then you will choose journal because your field is not in the science and engineering. So if you are selecting science or engineering departments, then only you can select this one. Otherwise, social sciences or management or business or arts and something, you cannot choose this one. Then you have to tick this one. I hope you can see it because I need to zoom it. Yes. Okay, next question. Our field of study में साइंस सब्जेक्ट पर टिक करना है ना सर जी? फील्ड ऑफ स्टडी, यस, इफ यू आर फ्रॉम केमिस्ट्री और समथिंग देन यू विल टिक ऑन साइंस. दिस वन यू कैन सिलेक्ट फ्रॉम एक्चुअली फ्रॉम दिस फाइल यूनिवर्सिटी इंफॉर्मेशन. लाइक फॉर एग्जांपल, लेट मी गो टू वन यूनिवर्सिटी एंड आई विल गिव यू डिटेल्स. If you are applying for the university track or embassy track, it is applicable for both. For example, you are going for this university, which is Namsiol University, and you are applying for the architecture engineering for masters only you can apply. So you will choose engineering. Okay. So if you are going for this department like child welfare, nursery care, then liberal arts and social science. Motion arts design, then entertainment, and it is not mentioned here entertainment. Then you can choose arts and sports. Okay, this is sports is mentioned here, so you can choose sports. Or if your major is physical therapy, nursing, or department of human care, dental hygiene, or something like beauty and health, then you can choose natural science or science. And this one, okay, liberal arts. Similarly, you will see in the given details for the major. Also, you can check the Excel file for that particular university. So, Donga University, for example, for this, if you want to apply to Korean, then liberal arts and social welfare. And if you are going for chemical engineering or metallurgy or something, then you will choose engineering, sports and arts for this one, medicine. And similarly, natural sciences, mathematics, and chemistry. So I'm trying to answer you quickly because there are lots of questions from other students as well. If you have further any question or you are not getting the exact answer, then you can write again and I will answer. If the UST, my department provide me English proficiency letter, then UST department cannot provide you the proficiency letter. And it is not applicable for the UST admissions. It is clearly written that only there are some given like countries, list of countries is given that these are the students who can
provide that one that like what you say proficiency certificate US UK Canada Australia New Zealand Ireland or South Africa. So we mentioned it here, and English proficiency certificate is for the given list of countries. There is another list of countries as well. Otherwise, you need to submit this any of these scores. So you should talk to your professor, and then you can apply in the next semester also, because the UST Korea or the all universities in Korea, if they have their own scholarship, they hire students or they announce the admission for both semesters in the spring and the fall. These admissions are for the fall semester, like they will start in the September. Classes will start in September. If you do not have this score at the moment, then you can apply for the next admissions when they will announce this in September. Sir, is there any chance to gain internship in Korea just 10 weeks? Yes, there is any chance, like there is a bright chance. If you want to apply, then after application, they will review your application and documents, and they can announce the if you are successful or not. So you first need to apply for the GIST internship program. And I hope you have know the website and you know the requirements for this program. So I think you are talking about global intern program for the GIST, and you can apply, and if your application is approved, then you will join them in maybe June or July, I think. So if you are undergraduate, senior or master's degree student, you can apply. Here I can show you their website. So this is GIP, Global Intern Program. These are the basic two requirements, and these are the like benefits. They will provide you these things: half of your round trip airfare, monthly stipend, dormitory accommodation. They will provide you like living, and there are some literature laboratories given, so you should contact the professors or something. And then please visit our website. You can visit their official website for this program. And 8 week laboratory internship, 1 to 7 week. You will write a short paper or report and submit in 8th week. You will have some fun with the Korean class, the basics of the Korean. So this will be a fun if you can join, or you should apply first, and then let's see what is the outcome of your application. अच्छा जी, नेक्स्ट इज शाजिया नोरीन. सर, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मेरे प्रोफेसर ने एनवेलप में सील करके दिया है, पर एप्लीकेशन वाला हार्ड कॉपी भी उन्होंने एनवेलप में डाल दिया है, तो ऐसे चलेगा या मुझे फिर एप्लीकेशन का आप क्या कहना चाहती हैं शाजिया नौरीन, के ये जो फॉर्म दिया हुआ है आप इसकी बात कर रहे हैं? ये वाला फॉर्म, ये सिंपल फॉर्म नंबर 5 की बात कर रही हैं आप? पेज नंबर दिस वन, दिस फॉर्म नंबर 5 1 पेज, आप इसकी बात कर रही हैं कि ये वाला उन्होंने एनवेलप के अंदर डाल दिया है, या आप कह रही हैं कि सारे फॉर्म्स आपने उनको दे दिए थे और उन्होंने साथ ही अंदर मतलब उसी लेटर ऑफ रिकमेंडेशन के अंदर सील कर दिए हैं? अगर ये सिर्फ ये वाला पेज जो है फिल करके किया है, तो ये तो करना था. इट इज रिक्वायर्ड, सो दे विल सील इट इन एन एनवेलप. योर रिकमेंडर विल सील इट इन एनवेलप. यस सर, मैं फैशन डिजाइनर के फील्ड में जाना है. यस रंजना, सो व्हाट इज योर क्वेश्चन? आपका क्या क्वेश्चन है सर? फॉर्म मुझे समझ नहीं आ रहा. आप फॉर्म आपको कैसे समझ नहीं आ रहा? कोई क्वेश्चन तो लिखे ना. मुझे एम्बेसी ट्रैक जाना है. ठीक है, यू कैन अप्लाई टू एम्बेसी ट्रैक, नो प्रॉब्लम देयर. सो यू कैन ट्राई विद एम्बेसी ट्रैक. एंड क्या फॉर्म में मुश्किल आ रही है अभी बताइए. यहाँ पे ये फॉर्म है आपके सामने, यहाँ पे एम्बेसी ट्रैक फिल करना है, और एम्बेसी ट्रैक में आपने यहाँ पे
यूनिवर्सिटीज जो है वो आपने सेलेक्ट करनी है, उस एम्बेसी ट्रैक के अंदर आपको तकरीबन जो है 3 यूनिवर्सिटीज सेलेक्ट करनी है, जिसमें से एटलीस्ट वन विल बी फ्रॉम टाइप बी यूनिवर्सिटी एंड अदर यूनिवर्सिटीज 2 यूनिवर्सिटी कैन बी फ्रॉम टाइप ए और टाइप बी। सो एटलीस्ट वन शुड बी फ्रॉम टाइप बी। देन यू विल अप्लाई टू जर्नल इफ योर मेजर इज फैशन डिजाइन, देन यू कैन नॉट सेलेक्ट दिस मेजर और सॉरी दिस टाइप ऑफ एप्लीकेशन साइंस एंड इंजीनियरिंग। आपको ये नहीं सिलेक्ट करना, आपको जर्नल सिलेक्ट करना है और आप टाइप ए और टाइप बी में से, आपको एम्बेसी ट्रैक में दो आप टाइप ए में से सिलेक्ट कर सकती हैं और एक आप टाइप बी में से, लेकिन आप तीनों ही टाइप बी यूनिवर्सिटीज भी सिलेक्ट कर सकती हैं, बिकॉज अभी मैंने आपको बताया कि जो जनरल कैटेगरी है वो दोनों के लिए है, मतलब ए और बी दोनों उसमें इंक्लूड है, तो मिनिमम आपको एक यूनिवर्सिटी टाइप बी से सिलेक्ट करनी ही करनी है। जी आपका क्वेश्चन मैंने आंसर, सर नोटरी जरूर पर करवा कर उसके 3 जीरो सबमिट करना होगा नाम, जस्ट कंफर्म। यस आपको एक कॉपी जो है नोटराइज करवानी है, देन यू कैन टेक द फोटो कॉपीज ऑफ दैट कॉपी एंड वो सारी आपको सेंड करने हैं इन द फॉर्म ऑफ सेट, लाइक फॉलो दिस चेकलिस्ट, एप्लीकेशन चेकलिस्ट 1 2 3 4, दिस शुड बी सीक्वेंस। एंड आपको राइट साइड पे यहाँ पे हर डॉक्यूमेंट के एक हैंड रिटन लेबल भी लगाना है। फॉर एग्जाम्पल आप ये भेज रही हैं सर्टिफिकेट ऑफ बैचलर्स डिग्री और एक्सपेक्टेड ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट, देन राइट 9 हियर 9 एंड देन फुल स्टॉप एंड एक्सपेक्टेड सर्टिफिकेट ऑफ एक्सपेक्टेड ग्रेजुएशन और राइट बैचलर्स डिग्री और बैचलर्स डिप्लोमा। सिमिलरली इफ यू आर सेंडिंग यूअर पासपोर्ट फॉर एग्जाम्पल कॉपी ऑफ पासपोर्ट 26 एंड एप्लीकेंट्स पासपोर्ट कॉपी राइट राइट यू ऑन द राइट कॉर्नर ऑफ यूर डॉक्यूमेंट। तो सर आवर इफ आवर यूनिवर्सिटी इज प्राइवेट विल इट रिड्यूस आवर चांसेज बाय एम्बेसी टेक? नो देर इज नो डिफरेंस बिटवीन गवर्नमेंट फंडेड और पब्लिक यूनिवर्सिटीज एंड द प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, एवरी वन इज इक्वल। इफ यूर सी जी पी एंड यूर परसेंटेज इज हायर देन द लाइक कैंडिडेट फ्राम द गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज, देन डेफिनेटली दे विल सेलेक्ट यू। इट डिपेंड्स ऑन यूर प्रोफाइल एंड यूर स्किल्स, नॉट ओनली द यूनिवर्सिटी रैंकिंग और समथिंग। दे यूजली डू नॉट सी द यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स एंड दिस टाइप ऑफ थिंग्स वैन दे आर सेलेक्टिंग कैंडिडेट्स फॉर द स्कॉलरशिप्स इन द ग्लोबल कोरियर स्कॉलरशिप प्रोग्राम। सो द मेजर थिंग इज यूर इंटरेस्ट, यूर मोटिवेशन एंड यूर documents and your profile. Desired division में किस पर टिक करूंगी? Desired division अभी आपका क्या है? Designer desired degree में आपको fashion design है ना आपका, तो आपको मैंने बताया ना यहाँ पे जाए ना आपकी जो universities select कर रही हैं उनमें से एक university को देखिए ना। फॉर एग्जाम्पल अगर इसमें है आपका डिपार्टमेंट तो मैं आपको बता सकता हूँ, जस्ट अ मोमेंट, साइंस ऑफ आर्ट आप जाना चाहती हैं फैशन डिजाइन में, तो यहाँ पे फाइन आर्ट्स है, लेट मी चेक फैशन डिजाइन, मैं इसको सर्च करता हूँ यहाँ से, ये डिजाइन के अंदर फाइन आर्ट्स ठीक है, ये इस किसी यूनिवर्सिटी में इन्होंने दिया हुआ है, तो इस तरह इंडस्ट्रियल डिजाइन समथिंग इन केस फाइन आर्ट्स आ रहा है, नेक्स्ट किसी यूनिवर्सिटी में देखते हैं। एंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स, सो डिपार्टमेंट ऑफ फैशन डिजाइन, तो आपका क्या है एंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स, तो आप यहाँ पे लिखेंगी ये आर्ट्स एंड स्पोर्ट्स, यू कैन स्पोर्ट्स यू कैन सेलेक्ट दिस वन, सो स्पोर्ट्स इज मेंशन्ड देयर, यू कैन सेलेक्ट दिस वन। Or if your major is written on some other universities, again, entertainment and sports. So you can select art and sports. This is not the fashion design. Art and, so art and sport you can select, right? You can see this one. Art, okay, art and sports. So again, so it is confirmed that you can write art and sports here. This one.
सर जूम करिए प्लीज, और जूम नाउ इट इज ओके। आर्ट्स एंड स्पोर्ट्स, तो यूनिवर्सिटीज को भी मैं थोड़ा और जूम कर देता हूँ, बिकॉज अगर जूम करो तो फिर ये बहुत स्लो चलता है ना, तो फिर ज्यादा नजर नहीं आएगा। फैशन डिजाइन, तो यहाँ पे ये देखें लेफ्ट साइड पे आर्ट लिखा हुआ है, तो आप आर्ट एंड स्पोर्ट्स पे अप्लाई कर दें, नो प्रॉब्लम। सही है। सो न्यू कमर्स कैन क्वेश्चन अबाउट यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी प्रोसीजर एंड डॉक्यूमेंट्स एंड फॉर द ग्लोबल कोरियर स्कॉलरशिप एज वेल। अगर आप न्यू कमर हैं इस सेशन में, तो हम लाइव सेशन में क्वेश्चन आंसर्स कर रहे हैं, जिसमें हम ग्लोबल कोरियर स्कॉलरशिप फॉर द ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स एंड द यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स के स्कॉलरशिप जो अनाउंस हुए हैं साउथ कोरिया में, उनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। वी आर लाइक गिविंग यू द आंसर्स फॉर योर कन्फ्यूजन्स एंड योर क्वेश्चन। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज राइट डाउन योर क्वेश्चन एंड आई एम गोइंग टू आंसर दीज क्वेश्चन वन बाय वन। ओके, अगर किसी का क्वेश्चन को स्किप हो जाए तो प्लीज राइट इट अगेन, बिकॉज देयर आर लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस टुडे एंड आई एम गोइंग टू आंसर ईच एंड एवरी क्वेश्चन। सर फॉर एम एस डेटा साइंस द यूनिवर्सिटीज आई हैव चूजन देयर डिपार्टमेंट्स आर डिफरेंट लाइक इंटर डिसिप्लिनरी कोर्स, लिबरल आर्ट्स एंड नेचुरल साइंस, देन व्हाट शुड आई सेलेक्ट। एम एस डेटा साइंस के लिए, फॉर डेटा साइंस दे कैन नॉट बी नेचुरल साइंस, इट शुड बी साइंस और इट शुड बी टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग। आई आइदर यू कैन राइट साइंस और टेक्नोलॉजी, बेटर टू राइट टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग, सो यू कैन नॉट गो टू द आर्ट्स और समथिंग लिबरल आर्ट्स, सो बेटर टू चेक दिस वन, टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग। यस, यू विल चेक दिस वन ओनली, बिकॉज अदर्स आर नॉट रिलेटेड टू डेटा साइंस। सर मेडिकल रिपोर्ट में ब्लड लेवल लो हो या कोई भी नॉर्मल सी रिपोर्ट कुछ ऊपर नीचे हो तो किसका कोई और हो जाए, आपको कोई ब्लड प्रेशर कोई लेवल चेक ही नहीं करवाना। यू डू नॉट नीड दीज रिपोर्ट्स एट द मोमेंट, यू जस्ट नीड टू फिल बाय यूर सेल्फ, यू नीड टू जस्ट चेक दिस फॉर्म, गो टू दिस फॉर्म एंड इट इज जस्ट a formality at the moment, at the end when you are selected. Yeah, this is just a personal medical assessment. Personal mean you will fill this one, and applicants do not need to get a comprehensive medical examination at this stage, so it is not required at the moment. After the selection of second round, you must receive comprehensive medical checkups and other things. So do not worry about this, and even if your blood pressure or something is low or high, it is okay. It happens, so it will not affect your application. But this is just a simple form. You will fill this. You can fill this. आपको ये fill करना है, इसके अंदर आपने अपने gender लिखना है, height लिखनी है, weight लिखना है, और यहाँ पे question yes और no में लिखना है. अगर कोई चीज yes है और no है, तो उसके बारे में अगर आप कुछ explanation देना चाहें, लाइक अगर आपको समथिंग कोई ऐसा सिम्टम्स है, एलर्जी फॉर एग्जांपल फॉर फूड, एनीथिंग स्पेसिफिक, जनरली दीज एलर्जीज आर रिलेटेड टू दी लाइक मेडिसिन और समथिंग और सम टाइप ऑफ सीरियस एलर्जी, अदरवाइज यू यू नीड टू चेक नो डू यू हैव एलर्जीज, नो आई डोंट हैव लाइक दिस वन, हाइपरटेंशन नो, डायबिटीज नो, हेपेटाइटिस नो, और दिस टाइप ऑफ आंसर, जस्ट सिंपल आपने खुद करना ये, फिलहाल आपको किसी डॉक्टर के पास नहीं जाना। सम यूनिवर्सिटीज मेंशन स्पेशलाइज्ड फील्ड, शुड आई चूज दोज यूनिवर्सिटीज विच मेंशन माय मेजर एज अ स्पेशलाइज्ड मेजर। यस, यू कैन चूज इट, स्पेशलाइज्ड फील्ड इट इज ऑलवेज गुड इफ यू कैन सिलेक्ट दैट यूनिवर्सिटी, बट मेंशन स्पेशलाइज्ड फील्ड, should I choose those university which mentioned my major as a specialized field? It is okay if they do not mention the specialized field, then it is also okay. हाँ जी सर, पता नहीं आपके किसके लिए था। एनीवे सर, फॉर्म पे अपनी पिक स्टिक करनी है। यस, आपको ये जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा इसके ऊपर आप
इसके साथ आप गम से, ग्लू से यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। यू कैन इवन स्टेपल इट ऑन द वन साइड हेयर डाउन, पुट अ स्टेप लाइक पिन हेयर और पुट अ पिन। डू नॉट पुट योर द पिन ऑन योर फेस और समथिंग, बट एनी वेयर ऑन द लेफ्ट और राइट साइड कॉर्नर, टॉप और बॉटम कॉर्नर, यू कैन स्टेपल इट और पेस्ट इट हेयर। थैंक यू सर, यू आर वेलकम, एंड लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर। सर पिकोकमेन यूनिवर्सिटी रखकर हुई टाइप ए से तो मैं जनरल पे टिक करूंगी। जी आप जनरल पे टिक करेंगी अगर आपने क्विकमेन यूनिवर्सिटी विच इज इन टाइप ए सिलेक्ट की है, तो आपको जर्नल पे क्लिक करना होगा, टिक करना होगा। सर ये एप्लीकेशन फॉर्म्स हमने कंप्यूटर से टाइपिंग करके फिल करना है या ऐसे ही फिल कर सकते हैं? ये वाला फॉर्म जो आपको मेडिकल है, ये आप वैसे भी फिल कर सकते हैं। मतलब ये वाला फॉर्म जैसे है, ये फॉर्म 7 एंड फॉर्म 8 आप वैसे भी फिल कर सकते हैं विद द पेन। सो यू कैन फिल इट विद द पेन और हैंड रिटन फॉर्म इज ऑल्सो ओके। सो यू कैन फिल इट एनी वे। आसिफा सयोम, इज इट इवन पॉसिबल रिक्वेस्ट एंड गेट एक्सेप्टेंस लेटर फ्रॉम अ सुपरवाइजर फॉर यूएसटी? आई डिडंट सी एनीथिंग अबाउट दैट इन द ऑफिशियल एप्लीकेशन। यस, इन एप्लीकेशन गाइडलाइंस और एप्लीकेशन गाइडलाइंस दे डू नॉट मेंशन इट, बट बिकॉज द मोस्टली पीपल हैव दिस एक्सेप्टेंस और समथिंग फॉर द PhD स्पेशली, सो दैट्स वाई आई सजेस्ट यू टू कॉन्टैक्ट द प्रोफेसर इन योर फील्ड हु आर सर्विंग एज अ प्रोफेसर एट यूएसटी, सो दैट दे कैन एट लीस्ट सी यूर ई मेल एंड सी वी, एंड इफ दे एग्री और ही और शी एग्री इज टू सुपरवाइज यू इन PhD, देन योर चांसेज आर हाई, अदरवाइज 50-50। सो दे सी इफ देयर आर लो नंबर और लेस नंबर ऑफ कैंडिडेट्स एंड स्कॉलरशिप्स आर मोर देन दैट, देन दे कैन सिलेक्ट दोज हु डू नॉट हैव एक्सेप्टेंस और सुपरविजन कंसेंट फ्रॉम द प्रोफेसर फॉर PhD। फॉर मास्टर्स डिग्री यू कैन अप्लाई विदाउट एक्सेप्टेंस एज वेल, एंड दे कैन इवन शॉर्टलिस्ट यू और सिलेक्ट यू फॉर दैट स्कॉलरशिप। स्टेट नोटरी पब्लिक डॉक्यूमेंट नोटराइज कर सकते हैं या सेंट्रल के? कोई भी नोटरी पब्लिक, नोटरी पब्लिक में कोई ऐसा डिफरेंस नहीं है। नोटरी पब्लिक लाइक लोकल कोर्ट्स का हो या सेंट्रल कोर्ट का हो, इट इज ओके। दे हैव द लाइसेंस एंड दे हैव द अथॉरिटी टू नोटराइज योर डॉक्यूमेंट्स, सो इट इज ओके एनी वे। सर पासपोर्ट पहले लगे कि सिलेक्ट हो जाने के बाद? पासपोर्ट इज ऑप्शनल एट द मोमेंट, बट when you are selected then definitely you need the passport because you will apply for the visa, at that time you are required to have your passport or you need that passport. This year sir GKS notification says that if you are not selected by embassy and university tech has the deadline still, we can apply for university, but getting another set of LOR would difficult. Yes, you are right, you can apply, but it's not like this. They will select, like the selection procedure mostly starts parallel, and the deadlines for the different universities are different, and when they announce the shortlisted or recommended candidates from the embassy or the university, then the deadline for the embassy or the university is all the universities is over. So there is a very very rare chance that you will get any other university with the deadline. सो आई थिंक आपको इस तरह नहीं मिलेगा कि बिकॉज 15-20 दिन सिलेक्शन में लग जाते हैं, तो जो डेडलाइंस हैं वो विद इन मार्च ही है। सो आफ्टर मार्च नो यूनिवर्सिटी इज एक्सेप्टिंग दीज, और दे डू नॉट हैव द डेडलाइन इन द अप्रैल और एंड ऑफ अप्रैल। सो इट इज जस्ट सिनेरियो, इफ यू हैव एनी यूनिवर्सिटी इन योर माइंड देन यू कैन अप्लाई। प्रोग्राम टू अप्लाई में क्या टिक करना है? प्रोग्राम टू अप्लाई
So if you want to apply for the master, then you will apply for master's, otherwise you will select doctoral degree. So you can select the any of these two. Research is not for master's or PhD. This is a different thing, and I'm not providing any guidelines for this master program. This because those who have already PhD degree, they can only apply for the research program. So they know everything about this, or at least they can understand, or they can read this file and they can fill this form. I am just giving you the guidelines for the master's or PhD program. So if your intended degree is master's, you want to apply for the master, take this one, otherwise this one. Okay, सर पर्सनल स्टेटमेंट कुछ अच्छा सा स्टेटमेंट बता दीजिएगा प्लीज. पर्सनल स्टेटमेंट अच्छा सा क्या दिखा बताया जाए. आपको मोटिवेशन शो करनी है. पर्सनल स्टेटमेंट इज जस्ट योर मोटिवेशन. दे वांट टू सी योर मोटिवेशन, व्हाई यू वांट टू स्टडी इन कोरिया, व्हाई यू आर अप्लाइंग टू दिस पर्टिकुलर फील्ड एंड दिस यूनिवर्सिटी और एटलीस्ट कोरिया एंड दिस फील्ड. यू नीड टू शो सम मोटिवेशन. आपको मोटिवेशन दिखानी है उसके अंदर. आपको स्टार्टिंग किसी भी कोट से, कोटेशन से कर सकते हैं. देन यू कैन मूव ऑन विद योर मोटिवेशन एंड योर एजुकेशनल एंड फैमिली बैकग्राउंड. सम पीपल आर राइटिंग देयर फैमिली बैकग्राउंड दैट वी आर सिक्स सिबलिंग्स और समथिंग एंड थ्री ब्रदर्स एंड थ्री सिस्टर. दीज थिंग्स आर नॉट रिक्वायर्ड. फैमिली बैकग्राउंड इज जनरल, लाइक यू आर फ्रॉम सम अर्बन और रूरल एरिया और समथिंग. यू कैन राइट लाइक दिस एंड यू कैन शो लिटल बिट ऑफ योर हार्ड वर्क इन दैट वन एज वेल इन द पर्सनल स्टेटमेंट. सो डू नॉट शो योर मिजरीज और समथिंग, बट यू नीड टू शो योर हार्ड वर्क एंड योर मोटिवेशन फॉर दैट. सर जी मैंने एम फिल मैथमेटिक्स करना है तो मुझे डिजायर डिग्री मास्टर्स. यस आप मास्टर्स पे फिल करेंगे. जो फिर बतूल आपको मास्टर्स सेलेक्ट करना है. सर फॉर्म सारा पेन से फिल करना है या कंप्यूटर से बता. रंजना ऑलवेज रिमेम्बर दीज फॉर्म्स यू कैन फिल एनी वे, बट समटाइम क्या होता है कि फॉर एग्जांपल कोई चीज़ आप यहाँ पे लिख रही हैं यूनिवर्सिटी का नेम, तो आप हाथ से लिखेंगी तो इतना छोटा छोटा करके लिखेंगी. समटाइम लाइक अदर पीपल्स कैन नॉट रीड इट और समथिंग, या आपको स्पेस ज़्यादा रिक्वायर्ड है. अब आपने प्रिंट ले लिया है, आप कहाँ जाएंगी. लाइक आगे आपने यहाँ डिवीजन भी लिखनी है तो आप इधर भी नहीं जा सकते, आप ऊपर नीचे यहाँ भी नहीं जा सकते. तो आपको इसी के अंदर, तो ऑलवेज बेटर टू राइट इट इन एमएस वर्ड. व्हेन द ऑप्शन इज इन योर हैंड दैट यू कैन राइट इट इन एमएस वर्ड, सो ऑलवेज इट इज बेटर एंड रिकमेंडेड एंड सजेस्टेड दैट यू शुड यूज एमएस वर्ड बिकॉज यू आर यूजिंग कंप्यूटर. सो यू कैन इजीली डू दिस. हैंड राइटिंग से आई पर्सनली फील वेरी हार्ड टू फिल दीज फॉर्म्स. हैंड राइटिंग बुरी होती है और फिर कोई आगे पढ़ ना सके. एक मिस्टेक्स हो गई तो आपने फिर यहाँ पे क्रॉस करना पड़ेगा, तो इसमें मिस्टेक हो गई तो आप प्रिंट आउट लेने के बाद दोबारा भी आप इसको करेक्ट करके दोबारा प्रिंट आउट लेके भी देख सकते हैं ना. अगर हाथ से लिखेंगे तो वो ज़ाया, फिर आपको नया प्रिंट आउट लेके और फिर उस तरीके से. तो यहाँ पे करेक्शन करना, प्रूफ एक दफ़ा फिल करने के बाद प्रूफ रीड कीजिए, दूसरी दफ़ा प्रूफ रीड कीजिए ताकि कोई गलती ना हो. और ऑलवेज रिमेंबर यहाँ पे आप जब आप अपना जीपीए लिखते हैं तो टोटल जीपीए पर ये सेमेस्टर भी लिखे. लाइक फोर यू गॉट 3.5 आउट ऑफ फोर, देन यू गॉट समथिंग आउट ऑफ फोर, आउट ऑफ फोर, आउट ऑफ फोर, सो दैट दे कैन नो दैट योर स्केल इज 4 CGPA स्केल इन योर यूनिवर्सिटी. रंजना यादव से फॉर्म्स कंप्यूटर से और ये फॉर्म 7-8 पेन से. जी ये सही है, क्योंकि जो फॉर्म नंबर 7 और 8 है वो सिंपल आपने यहाँ पे चेक मार्क आपको करना होगा. ठीक है, प्लीज रीड ईच आर्टिकल, चेक ईच बॉक्स एंड साइन बिलो. सो यू कैन ऑल्सो फिल इट इन इन वर्ड एंड देन यू नीड टू साइन. फॉर साइन समवन वाज आस्किंग मी अबाउट दैट, सिग्नेचर कैसे करेंगे. मैं सिग्नेचर आप कैसे करेंगे, सिग्नेचर हमेशा जब भी आपको कोई कहता है कि सर सिग्नेचर चाहिए आपके, तो देन यू नीड अ पेन एंड जस्ट साइन द डॉक्यूमेंट. सो पेन से ही होगा सिग्नेचर, लेकिन आप अपना नाम और यहाँ पे डेट आप प्रिंट कर सकते हैं, देन यू कैन साइन इट हियर. लेकिन आप इसको हैंड रिटन से भी कर सकते हैं बिकॉज यू डू नॉट नीड टू राइट सो मैनी थिंग्स, जस्ट योर डेट, दिस ईयर, मंथ्स एंड डेट, योर नेम एंड सिग्नेचर एंड देयर टिक मार्क.
and again your date of this when you are completing this form, and then your name and signature. And for personal medical assessment, you also need male or female, height, weight, and just yes, no, yes, no, yes, no, whatever is required according to your condition. सर एक बार रिकमेंडेशन लेटर के बारे में सारी इंफॉर्मेशन बता दीजिए. ओके जी, सारी इंफॉर्मेशन मैं बताता हूँ. आई थिंक जब मैं उर्दू में या हिंदी में बोलता हूँ तो वो ज्यादा थोड़ा सा समझ आता है, लेकिन सम पीपल आर फ्रॉम अदर कंट्रीज एज वेल, लाइक फ्रॉम नेपाल और फ्रॉम ट्यूनिस और समथिंग, सो they are also watching our videos. That's why I'm using English as major or first language in these videos. For recommendation letter, ab aapne sabse pehle isko read out karte hain, theek hai, samjhate hain aapko. Please fill in your name and other required information below. To aapko ye jo niche yahan pe diya hua hai, ye apna name likhna hai aur other requirements. Yahan pe surname likhiye. फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका नाम श्वेता नामदेव है तो आपने यहाँ पे नामदेव लिखना है, और श्वेता यहाँ पे गिवन नेम, नेशनैलिटी फॉर एग्जाम्पल इंडिया, डिजायर डिग्री प्रोग्राम यू वांट टू अप्लाई फॉर द फॉर एग्जाम्पल फॉर द मास्टर्स, सो टिक दिस वन, एंड इंटेंडेड मेजर लाइक इफ यू आर अप्लाइंग फॉर द केमिकल इंजीनियरिंग और समथिंग. इन टर्न डिलीवर और ईमेल दिस फॉर्म टू द पर्सन हु विल राइट दिस लेटर. Okay, now after writing this, you should give this form or this page to your recommender or your professor. आपने अपने professor को दे देना है. आपका काम यहाँ तक है, ये लिखना है सिर्फ आपने, ये वाली चीज. ठीक है, request your recommender to seal his or her letter of recommendation in an official envelope and sign across the back flap upon completion. Recommendation letters that are not sealed and signed will not be accepted. So, आपने क्या करना है, आपने ये फॉर्म अपने रिकमेंडर को दे देना है, और वो ये रीड आउट भी करेंगे ये सारा, और ये सारा रीड आउट करने के बाद वो आपको रिकमेंडेशन लेटर सही तरह से लिख देंगे. उसके बाद वो ये तो उन्होंने फिल करना है, यहाँ पे उन्होंने अपना नाम लिखना है, सिग्नेचर करने हैं, डेट लिखनी है, पोजिशन लाइक असिस्टेंट प्रोफेसर लेक्चर और समथिंग, यूनिवर्सिटी का नेम और इंस्टीट्यूट, हिज एड्रेस लाइक डिपार्टमेंट ऑफ केमिकल इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी इस्लामाबाद पाकिस्तान, जिप कोड इफ ही नो, देन ईमेल एड्रेस एंड हिज फोन नंबर. आफ्टर दैट ही विल राइट अ लेटर, द एक्चुअल लेटर कम्स आफ्टर दिस पेज, सो ही विल राइट अ लेटर इन फ्री फॉर्मेट लाइक इन एनी वर्ड फाइल ही कैन राइट इफ आई इन एनी वर्ड फाइल और इन एनी टैबलेट ही कैन राइट अ लेटर. Or if he or she has a template for these type of documents writing, then he can use that one with his university logo or department logo and other details about him and university. Then he will write a free format template or recommendation letter for you. But he should consider these things as well. It is not mandatory to just answer these questions or to write about only these, but these are the important, like in recommendation letter. Agar recommendation letter jaise hota hai to hamesha kya hota hai ki recommendation letter ke bare mein aapka jo professor hota hai wo aapke bare mein likhta hai ki wo aapko kaise janta hai, like aapne koi course works 2-3-4 padhe hain uske paas se, so wo aapko janta hai, he knows you for like 3 years and you are hardworking and you work with him or her in 2 or 3 different semester projects, you did really well or something, like he can write about your relationship with him or her as a student or as a supervisor, he can write it. What are applicants' capabilities? Your capabilities, he will write. Strengths, weaknesses. So these weaknesses are actually in a positive sense. He can write something. कि आप बहुत hard working हैं और जब तक आप अपना काम मुकम्मल नहीं करती, आप किसी को नहीं like help ज़्यादा आप नहीं करती, मतलब help देखती नहीं है help के लिए दूसरों से. आप अपना काम खुद करने की कोशिश करते हैं तो ये आपके एक weakness है. तो ये weakness in the positive sense है. तो आप अपना काम खुद कंप्लीट करने की कोशिश करती हैं जितना भी टाइम लग जाए.
तो ये चीजें ही विल राइट अबाउट योर स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, अडाप्टेबिलिटी, क्रिएटिविटी, इंडिपेंडेंस, रिस्पॉन्सिबिलिटी, इंटेग्रिटी, हाउ डिसिप्लिन यू आर और समथिंग. देन कमेंट ऑन एप्लीकेंट्स परफॉर्मेंस रिकॉर्ड पोटेंशियल और पर्सनल क्वालिटीज विच यू बिलीव वुड बी हेल्पफुल इन कंसिडरिंग एप्लीकेशन. इन द लास्ट थ्री और फोर लाइन्स ही विल राइट, उसने लिखना है कि आपकी परफॉर्मेंस क्या थी. फॉर एग्जाम्पल आपने अगर उसके उनके साथ थीसिस किया है मास्टर का या बैचलर्स का, तो वो लिखेंगे कि इन्होंने थीसिस में बहुत हार्ड वर्क किया है, 6 months कम्प्लीटली आपने डेडिकेट किए हैं और आपके अंदर पोटेंशियल है कि आप बहुत आगे जा सकती हैं, यू आर हार्ड वर्किंग एंड दिस काइंड ऑफ थिंग्स. तो ये एक प्रॉपर वो लाइक रिकमेंडेशन लेटर आपके बारे में लिखेगा और एंड पे वो लिखेंगे कि वो रिकमेंड करते हैं आपको इस स्कॉलरशिप के लिए और उम्मीद करते हैं कि आप ये डिग्री और ये चीज़ बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे. तो वो वाला वो जो पेज होगा जिसके ऊपर उन्होंने लिखा है, उसके नीचे भी उनके स्टैंप या साइन ज़रूर होंगे, डेट होगी, नेम होगा और ईमेल आईडी होगा, तो वहाँ पे भी साइन होंगे, यहाँ पे भी साइन होंगे. और ये वाला फॉर्म पहले रखेंगे, इसके नीचे वो जो दूसरा लाइक पेज है या दो पेज हैं दूसरे वो रखेंगे और उनको हाँ, अगर आप यूनिवर्सिटी ट्रैक से अप्लाई कर रहे हैं तो वन कॉपी इज इनफ, बट अगर आप कर रहे हैं एम्बेसी ट्रैक से तो देन ही विल मेक 3 other copies. एक ये वाला फॉर्म, इसके भी 3 copies या 3 printouts और जो उसने दूसरा लेटर लिखा है उसके भी 3 printouts. तो फिर इनको क्या करेगा, 1 original and 3 photocopy letters. So, ये वाला फॉर्म के भी इसी तरह 1 plus 3, 4 pages ये हो गए और 4 pages जो उन्होंने लेटर आपके लिए लिखा है वो हो गए 4 printouts of 4 copies. तो वो एक एनवेलप में बंद करेंगे, एनवेलप के बैक साइड पे जो बैक फ्लैप है उस पे साइन करेंगे एंड सील करेंगे, टेप लगा देंगे, स्टेपल कर देंगे या जो भी वो इजी फील करते हैं. तो बेहतर है कि टेप लगा दीजिए ताकि सील सही तरह से रहे. तो अगर सील्ड नहीं होगा तो ये रिकमेंडेशन लेटर रिजेक्ट हो जाएगा. इसी तरह से आपका दूसरा रिकमेंडर भी करेगा सेम एज दिस. तो लेटर वो अपने अपने लैंग्वेज अपने अपने स्टाइल में लिखेंगे डिफरेंट डिफरेंट. सर, डिजायर्ड फील्ड ऑफ स्टडी में साइंस पर टेक करूँ ना? यस, मैथमेटिक्स इज पार्ट ऑफ साइंस, सो यू विल सिलेक्ट साइंस. साइंस सर, आई एम नॉट सेंडिंग दैम ओरिजिनल लेटर ऑफ रिकमेंडेशन बिकॉज माई कॉलेज इज नॉट गोइंग टू प्रोवाइड मी अगेन, सो आई हैव टेकन देयर साइंस ऑन फोटो कॉपीज ऑफ एल माई प्रोवाइड देयर ओन लेटर वंस ओनली इज इट ओके. सो हाउ यू विल लाइक सील दिस वन, बिकॉज यू नीड द सिग्नेचर फ्रॉम योर प्रोफेसर और लेक्चरर एट द बैक साइड ऑफ एनवेलप. आपको एनवेलप की बैक साइड पे सिग्नेचर चाहिए, सील चाहिए ना उनकी तरफ से. तो इट्स ओके, फोटो कापीज आप भेज रही हैं वो नहीं है कोई मसला, लेकिन एक ओरिजिनल और 3 photocopies आप भेज सकते हैं अगर आप एम्बेसी ट्रैक से अप्लाई कर रही हैं तो. I do not have semester examination marksheet. I have yearly marksheet like first year, second and third year. How to fill the form? So you can change it. They write it here. You can add columns or you can delete columns. You may add columns to the terms or semester section. You can write either the GPA or the percentage. So you can only write this one here. So you can delete this one or just cross this one. And like a simple line is okay. You can cross with the line. You can write for the second year, for the third year, for the fourth year. सर, यूनिवर्सिटी ट्रैक से करने पर हम यूनिवर्सिटी को ईमेल करेंगे? नहीं, ईमेल नहीं करेंगे गीता रानी, आपको पोस्ट से सेंड करने हैं. इसमें कोई भी ईमेल या चीज़ ऑनलाइन नहीं है, आपको हर चीज़ हार्ड फॉर्म में प्रिंट आउट्स भेजने हैं. सही है, आपको प्रिंट आउट्स भेजने हैं. ये फॉर्म्स हो गए, रिकमेंडेशन लेटर सील हुए हुए और ये जो बाकी आपके साथ जितने फॉर्म्स हैं, आपकी डिग्रीज हैं, प्रूफ ऑफ सिटीजनशिप है, वो सारा आपको भेजना है एंड हार्ड फॉर्म. सर जी, बैचलर्स डिग्री वाले भी मास्टर्स
के लिए अप्लाई करेंगे और मैंने एमएससी की हुई है तो मैं भी मास्टर के लिए अप्लाई करूंगा डॉक्टर डिग्री के लिए नहीं, ये क्या बात हुई। रिफात बतूल बिल्कुल भी गुस्सा ना करें, क्योंकि गुस्सा तो वैसे ही हराम है और गुस्से में इंसान गलत फैसले करता है। आपकी जो डिग्री है मैंने आपको पहले बताया कि 2 साल की बीएस है, बीएससी है, जिसको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ डबल मैथ फिजिक्स इस तरह के सब्जेक्ट पाकिस्तान में होते हैं, ठीक है। तो आपने एफएससी 12 साल की, 12 साल के बाद एफएससी की डिग्री मिली, 2 साल आपने किए बीएससी, तो 14 ईयर 14 साल के आपके हो गए एजुकेशन। देन आपने एमएससी की 2 साल की, ठीक है, तो आपकी कितनी एजुकेशन होगी 16 साल, ठीक है। आप जो बीएस करके जा रहे हैं जिनकी 4 साल की बीएस है वो भी एमएस के लिए अप्लाई करेंगे और आप भी, क्यों कि उन्होंने एफएससी के बाद 4 साल की बीएस की है, ठीक है, तो 16 ईयर एजुकेशन। और रिफत बतूल ने जो है वो 2 साल की बीएससी और 2 साल की एमएससी की है, तो टोटल 16 ईयर एजुकेशन, 16 साल हो गए ना। तो अब आपकी एजुकेशन कितनी है 16 साल, तो जो इंटरनेशनली मास्टर्स के लिए अप्लाई आप कर सकते हैं वो 16 ईयर एजुकेशन के बाद कर सकते हैं। ये पाकिस्तान में ही एम फेल और इस तरह की टर्म्स मोस्टली यूज होती हैं, अदरवाइज इंटरनेशनली दे यूज बीएससी, बीएससी और बीएस एंड मास्टर्स एंड पीएचडी। तो बीएससी या बीएस के मतलब इंटरनेशनली 16 ईयर एजुकेशन, 16 साल, क्योंकि क्रेडिट आवर्स होते हैं इसके अंदर वो पूरे करने होते हैं, वो क्रेडिट आवर्स आपके तभी पूरे होते हैं जब आप 4 साल की डिग्री करते हैं। सेल्फ डिक्लेयर्ड एनओसी फॉर जॉब विल बी वैलिड सर, यू डू नॉट नीड द एनओसी फॉर दिस टाइप ऑफ थिंग्स, डू यू वॉन्ट टू कंटिन्यू यूर जॉब आफ्टर दिस डिग्री इन द सेम पोजिशन एंड यू वॉन्ट यूर कंपनी और ऑर्गेनाइजेशन टू कंसिडर यूर दिस 2 ईयर्स और 3 ईयर्स एज एन एक्सपीरियंस एज वेल। तो आपको यहाँ पे तो कुछ भी नहीं चाहिए, कहाँ पे आपको एन ओ सी, आप सब आप नहीं लिखे ना, आप सर्टिफिकेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट आप ना लिखें, टीचिंग सब्जेक्ट क्लियरली इंडिकेटेड। अगर आपको ये कोरियन लैंग्वेज टीचिंग आपका है शायद मेजर, इसलिए आप पूछ रही हैं, मुझे अभी याद नहीं है। अगर ये है तो फिर एनओसी या इस तरह का सर्टिफिकेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट आपको चाहिए होगा, लाइक आपने कितने साल वहां पे सर्व किया है वो चाहिए आपको। एनओसी तो यहाँ पे कहीं पे मेंशन तो नहीं है, आप कोई यहाँ पे लिख सकती हैं कि कौन सा एप्लीकेशन फॉर्म नंबर है। देयर इज नथिंग अबाउट द एनओसी। सर जी फॉर्म 5 में ऑफिशियल एनवेलप और साइन क्रॉस का क्या मतलब है? ऑफिशियल एनवेलप पाकिस्तान में नहीं होता, ठीक है। ऑफिशियल एनवेलप वैसे होता है जैसे यूनिवर्सिटी का नेम वगैरह प्रिंट आउट हुआ होता है, जो पोस्ट ऑफिस से हमें, जिसको हम लिफाफा कहते हैं ना, पोस्ट ऑफिस वाला डाकखाने से जो मिलता है वो मोस्टली पहले तो ऐसे ऑरेंज से कलर का होता था, खाकी कलर जिसे हम कहते हैं, तो या ब्लू कलर का होता था, वो एनवेल्प होता है, उसके अंदर वो रखते हैं और उसको उसकी क्या होगा कि बैक साइड पे साइन करेंगे ना, जहाँ पे हम गम लगा के उसको चिपका देते हैं, चिपकाने के बाद वो साइन करेंगे और उसके ऊपर टेप लगा देंगे ताकि सील्ड रहे, वो खुले ना। तो इसका मतलब ये है एनवेलप ऑफिशियल पाकिस्तान में नहीं होगा प्रोफेसर के पास, उनके पास उनको कोई ना कोई इसी तरह से आप देंगी जो पोस्ट ऑफिस या पोस्ट करने के लिए होता है एनवेलप, और उसके अंदर वो रखेंगे आपके रिकमेंडेशन लेटर्स एंड दे विल साइन एंड पुट, वो साइन कर दें तो आप खुद भी उसके ऊपर बाद में टेप लगा सकती हैं। ओके, थैंक्स अ लॉट, वेलकम, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड शेयर एंड लाइक दिस वीडियो एज वेल। यस दे हैव सील्ड विद कॉलेज स्टैम्प, ओके दैट्स गुड, दैट इज गुड, फिर ओके है प्राउड इंडियन अंजी, फिर ओके सर मैंने एम्बेसी ट्रैक से करना तो टाइप ऑफ एप्लीकेशन जर्नल पर टिक कर दूं, सर जी मैं फॉर्म फिल कर रही साथ साथ। यस आप जर्नल पे भी टिक कर दें, कोई मसला नहीं है, आपको एटलीस्ट एक यूनिवर्सिटी टाइप बी से करनी है। थैंक यू सर, वेलकम रिफत बतूल, सर हमारे इंडिया में तो बैचलर्स 3 साल की है। हाँ ये डिफरेंट है थोड़ा, इंडिया में बैचलर्स 3 ईयर्स की है और
I'm not sure about this thing because generally they ask about 16 year education, तो 16 साल की तालीम के लिए कहते हैं फॉर मास्टर्स। अब आपको चेक करना होगा कि आपके कितने क्रेडिट आवर्स हैं और इंटरनेशनली या कोरिया में कितने क्रेडिट आवर्स रिक्वायर्ड होते हैं फॉर द बैचलर्स डिग्री कंप्लीशन। अगर आपके वो रिक्वायर्ड जो क्रेडिट आवर्स हैं वो इक्वल हैं देन आई थिंक इट इज़ ओके। या आप जो एम्बेसी है कोरिया में, कोरिया की इंडिया में एम्बेसी है, इन कोरियन एम्बेसी इन योर कंट्री, सो यू शुड कॉल देम एंड द नंबर्स गिवन है इन इंफॉर्मेशन जो है ना, इनकी वेबसाइट्स और इनकी सब चीज़ें गिवन है यहाँ पे। तो आप ये यूनिवर्सिटीज़ की डिटेल्स गिवन है, उसी तरह ये एम्बेसी की गिवन है डिटेल्स। तो फॉर एग्जांपल अगर पाकिस्तान में कोरियन एम्बेसी की आप जाते हैं तो ये ईमेल है, ईमेल का रिप्लाई बहुत कम आता है, लेकिन आपको फ़ोन नंबर से उम्मीद लगाई जा सकती है कि आपका अटेंड फोन हो जाएगा और दे कैन आंसर योर क्वेश्चन और समथिंग। Is there any rule like the is that students have to have honors in BA degree pass course not eligible to apply? No, there is no rule. Just you need to have either 2.64 CGPA out of 4, or your percentage is higher than 80%, or you are in the top 20% of the class, top 20% students of the class. तो इन तीन में से जो भी आप एक भी अगर कंडीशन फुलफिल करती हैं श्रुति दास, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यू कैन अप्लाई इफ यू हैव CGPA ओवर 2.64 आउट ऑफ 4 CGPA एंड और योर परसेंटेज इज मोर देन और इक्वल टू 80%, और यू आर इन द टॉप 20% स्टूडेंट्स ऑफ योर क्लास, तो आपको क्या होगा, आपके लिए ओके है ये, आप अप्लाई कर सकते हैं जी। तो आई एम वेटिंग फॉर योर क्वेश्चंस। आई होप कि मैंने सारे क्वेश्चन जो ऊपर थे वो सारे आंसर कर दिए। अगर किसी का कोई क्वेश्चन रह गया है तो यू कैन राइट योर क्वेश्चन एंड आई विल ट्राई टू आंसर इट राइट नाउ। सो वी आर टॉकिंग अबाउट मेजरली ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप प्रोग्राम, बट आई डू नॉट I don't know why people are not interested in University of Science and Technology, because the amount of the scholarship is higher and benefits are more than the Global Korea Scholarship, and even for the science and technology or science and engineering and IT field, this is best scholarship in South Korea. And the process is simple. If you have IELTS band 6 overall, you can apply with the other documents. Recently attended school मैंने कर रही हूं, तो मैं उसमें क्या फिल करूंगी? Recently attended mean के जो आपने अभी रिसेंटली डिग्री कंप्लीट की है ना, जहां से लाइक अगर आपने 4 साल पहले भी एक डिग्री की है तो रिसेंटली होगा वो अटेंडेड स्कूल। प्रीवियस आप यहां पे कह रही हैं या यहां पे कह रही हैं? ये प्रीवियसली अचीव डिग्रीज और सीजी पे। समवन आस्क्ड मी अबाउट थीसिस, सो इन बैचलर्स यू डू नॉट हैव एनी थीसिस, सो यू शुड राइट नॉट एप्लीकेबल और एन ए और जस्ट क्रॉस दिस वन, स्मॉल क्रॉस इज ओके। सो इफ यू हैव मास्टर्स डिग्री विद थीसिस देन यू शुड राइट द टाइटल ऑफ द थीसिस हेयर। सर जी फॉर्म वन में इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट स्कोर क्या है? फॉर्म वन में इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट स्कोर वेयर इज दैट वन? हेयर राइट, इसमें इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट स्कोर है। अगर आपके पास आइल्स है, टॉफल है, टोइक है, TEPS है, इस तरह का कोई आपने इंटरनेशनल टेस्ट दिया हुआ है, आइल्स मेजरली होता है या टॉफल होता है या टोइक होता है, तो उसके नाम यहाँ पे लिखें टाइप मीन के आइल्स एकेडमिक और आइल्स जर्नल एंड स्कोर।
So if you have IELTS, then you can write score. Like if you have in IELTS 6.5 band, then you need to prove it. Actually, you will send the document with this photocopy of the result of that test. Sir ji, recommendation letter kon kon se hoti hai? रिकमेंडेशन लेटर के बारे में कौन कौन से होते हैं? दो रिकमेंडेशन लेटर चाहिए, आप ये वाला फॉर्म ले जाएं अपने किसी प्रोफेसर के पास, दो प्रोफेसर के पास, वो आपको लिख देंगे। ठीक है, सिंपल यही मैं कह सकता हूँ कि लोग रिकमेंडेशन लेटर कौन से होते हैं। ये फॉर्म 5 ले जाएं, उनको कहें ये भी फिल कर दें और आपके लिए एक लेटर लिख दें, तो बाकी वो ये रीड आउट करेंगे तो उनको समझ आ जाएगी कि उन्होंने क्या करना है। दे कैन रीड इट एंड दे कैन गिव यू the recommendation letter. They will write a letter for you and defining your capabilities, abilities, skills and strengths and weaknesses and your performance and potential for the future. So simply give this form to your recommender and he will write or she will write for you. Sir, mostly attended university ka most मोस्ट रिसेंटली कहाँ पे लिखा हुआ है मुझे अभी? ओके, दिस वन, यस, यू शुड हैव यूनिवर्सिटी नेम। तो आपको यहाँ पे बैचलर्स लिखना होगा ना, आप अभी कर रही हैं ना डिग्री में, एमएससी आप कर रही हैं जो 2 साल की, तो आपको जी मैं समझ गया, आप समझ आई। जहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी, जो अभी आप जिस यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट हैं, अगर आप बैचलर्स कम्प्लीट करने वाली हैं या मास्टर्स कम्प्लीट करने वाली हैं, तो आपको यहाँ पे उसका नाम लिखना होगा, उसकी लोकेशन, सिटी एंड कंट्री लिखनी होगी, मेजर लाइक केमिस्ट्री डिपार्टमेंट और फैशन डिज़ाइन और फॉर एग्जांपल वट एवर इज़ योर मेजर हेयर। देन बैचलर्स डिग्री, रिफत बतूल के लिए यहाँ बैचलर आएगा क्योंकि 16 साल की एजुकेशन है। सो अदर्स एज़ वेल विल राइट बैचलर्स डिग्री, डिग्री थीसिस टाइटल, इफ़ यू हैव थीसिस इन योर डिग्री एट इन द फाइनल सेमेस्टर और फाइनल ईयर, यू कैन राइट इन ब्रैकेट्स द टाइटल ऑफ द थीसिस। तो आई थिंक आपको समझ आ गई होगी। सर फॉर्म 1 एक्सप्लेन कर दीजिए, अभी तो एक्सप्लेन किया है फॉर्म रंजना, पर्टिकुलर सवाल पूछा करें, फॉर्म 1 पूरा एक्सप्लेन करना इट्स नॉट पॉसिबल बिकॉज इट विल टेक 1 आवर और 2 आवर देन अगेन। तो बाकी के क्वेश्चन भी करने हैं तो सब बोर हो जाएंगे। आप क्वेश्चन कीजिए, सर आप उनके क्रेडिट आवर्स के चक्कर में हम अपना करिकुलम थोड़ा बदलेंगे, सॉरी जस्ट किडिंग। आप सही कह रही हैं, लेकिन वो फिर जिस कंट्री में आप जाते हैं ना, तो उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस आपको फॉलो करने होते हैं। आपके कंट्री में जब कोई आएगा तो भी लाइक दे विल फॉलो द रूल्स देयर। सो ये चीज़ तो फिर है इन चक्कर में, जो रूल्स हैं वो चेंज नहीं होते, आपको अपने मतलब या तो वो आपको बता सकते हैं कि ठीक है रूल ये है लेकिन इसके अंदर जो आपकी डिग्री है वैलिड है इसके लिहाज से। लैंग्वेज एबिलिटीज में ने क्या है, लैंग्वेज एबिलिटीज टॉपिक लेवल तो किसी के पास नहीं होगा, जिसको टॉपिक का पता है मीनिंग और उसके पास टॉपिक का स्कोर होगा वही कैन शी कैन राइट हियर। तो ये आपसे मोस्टली लोगों से रिलेटेड नहीं है, ओनली 1 स्टूडेंट हैज दिस टॉपिक इन माई सब्सक्राइबर्स एंड व्यूअर्स। तो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी अगर आपके पास IELTS, TOEFL, TOEIC स्कोर, आपने कोई टेस्ट इस तरह का दिया हुआ है इंटरनेशनल, वो अगर आपके पास एक सर्टिफिकेट है उसका ऑफिशियल, देन यू कैन राइट द टाइप मीन IELTS और TOEFL और TOEIC और समथिंग एंड स्कोर्स लाइक फॉर IELTS यू कैन राइट 6 बैंड और 6.5। और हमारे थीसिस तो नहीं है मास्टर लेवल में, जी आपका थीसिस नहीं है तो आप उधर कुछ भी ना लिखें, आप इसको खाली छोड़ देंगे क्योंकि ये मैंडेटरी नहीं है हर चीज फिल करना, जो आपसे रिलेटेड नहीं है वो आपने उधर क्रॉस लगा दे। ओके सर जी, यस, आई वाज इंटरेस्टेड इन यूएसटी, यूएसटी इज वेरी गुड बट माय सब्जेक्ट स्पोर्ट्स इज नॉट अवेलेबल हियर, इट्स अ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। यस श्रुति दास, द मेजर ऑफर्ड हियर आर रिलेटेड टू साइंस एंड टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग, साइंस इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। सो sorry for this but you have so many other options in the global career scholarship program and even you can apply to the other scholarships in other different countries. So next Japan is coming soon in April, they will announce for the
embassy track applications. So prepare your documents as well. You can check my video from for the last year and you can prepare your documents. Aap apne documents prepare kar sakte hain last year ki guidelines ko follow karte hue. And then I will do some live sessions for the latest or updated instructions or guidelines as well. तो मैक्स जापान में भी बहुत अच्छा स्कॉलरशिप है, उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं. आपका अगर फील्ड वहाँ पे अवेलेबल है तो आप वहाँ पे भी अप्लाई कीजिए, ज़रूर कीजिए. सर आई एम नॉट अप्लाइंग फॉर यूएसटी बिकॉज माई पेरेंट्स आर नॉट गोइंग टू पे फोर अप्लीकेशन फीस. और पे करने के बाद भी अगर स्कॉलरशिप नहीं मिला तो रेस्ट इज हिस्ट्री. $30 इज नॉट मच. यस, एप्लीकेशन फीस अभी आपने शायद यूरोपियन कंट्री की जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनकी नहीं देखी तो वो बहुत हाई होती हैं. इवन यहाँ पे भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके वैसे जो जनरल एडमिशन होते हैं फॉर अदर स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स, वो अभी मैं सीरीज शुरू करने जाऊँगा. एक वीडियो मैं अभी उम्मीद है कि कल अपलोड करूँगा, वो एक बहुत अच्छा स्कॉलरशिप है. उसके अंदर भी आपको इसी तरीके से, लेकिन उसके अंदर हाँ अच्छी बात यह है कि एप्लीकेशन फ़ीस नहीं होगी. लेकिन अदर यूनिवर्सिटीज़ के जो जनरल स्कॉलरशिप्स होते हैं, जो प्रोफेसर स्कॉलरशिप्स होते हैं, उनके अंदर एप्लीकेशन फ़ीस $80, $100, $120 इस तरह की भी होती है. तो ये रिस्क तो लेना पड़ता है. जी, आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे डिज़ायर्ड डिग्री, यहाँ पे आपको प्रोग्राम टू अप्लाई में मास्टर्स पे टिक करना होगा. यहाँ पे नहीं, यहाँ पे आपको बैचलर्स ही करना होगा क्योंकि आपकी एजुकेशन 16 ईयर है. 16 ईयर मीन के बैचलर्स. जी जो कर रही है उसके लिए यहाँ पे आपने बैचलर्स करना है 16 ईयर के लिए. आई एम अप्लाइंग फॉर अदर यूनिवर्सिटी, डू आई नीड एक्सेप्टेंस लेटर फ्रॉम सुपरवाइजर, इज इट मैंडेटरी फॉर अवर यूनिवर्सिटीज. विच अदर यूनिवर्सिटी डियर, यू मीन यू आर अप्लाइंग फॉर द प्रोफेसर स्कॉलरशिप, राइट? तो प्रोफेसर स्कॉलरशिप के लिए तो प्रोफेसर ही आपको रिकमेंड कर सकता है. अगर आपके पास एक्सेप्टेंस लेटर नहीं है तो अप्लाई करने का फ़ायदा नहीं है. कोरिया में कोई ऐसा रूल नहीं है कि आपके पास प्रोफेसर की एप्लीकेशन एक्सेप्टेंस नहीं है और फिर आपको स्कॉलरशिप मिल जाए, क्योंकि उसमें आपको प्रोफेसर ने पैसे देने हैं. यूनिवर्सिटी मैक्सिमम आपको फ़ीस देगी अगर आपके पास लाइक उनकी रिक्वायर्ड आइल्स और इस तरह की चीज़ें होंगी तो, और या आइल्स की भी रिक्वायरमेंट अगर नहीं है फॉर एग्जाम्पल, और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की फ़ीस माफ़ है तो दैट्स ओके. बट लिविंग एक्सपेंसिस तो आपको प्रोफेसर या सुपरवाइजर ने देने हैं. देन इफ यू डू नॉट हैव द एक्सेप्टेंस लेटर और कंसेंट और पॉजिटिव ईमेल फ्रॉम बाय द प्रोफेसर, देन हु विल गिव यू द स्टाइपेंड और द मंथली लिविंग एक्सपेंसिस, हु विल कवर योर मंथली एक्सपेंसिस. सो इन कोरिया ओनली अप्लाई इफ यू हैव एक्सेप्टेंस लेटर फ्रॉम द सुपरवाइजर इन केस ऑफ प्रोफेसर स्कॉलरशिप और अदर स्कॉलरशिप्स. This Global Korea Scholarship or UST Korea is a different kind of scholarship. तो आपको इसके बारे में जो मेरी वीडियोज़ हैं या तो वो देख लीजिए या इनकी रिकमेंड, ये जो गाइडलाइंस हैं एप्लीकेशन गाइडलाइंस, इनको पढ़ लीजिए. रंजना यादव, थैंक यू सो मच टू यू एज वेल, एंड लाइक माई वीडियो, शेयर, सब्सक्राइब, शेयर विद अदर फ्रेंड्स ऑन सोशल मीडियाज, इंस्टाग्राम, लाइक माई पेज एज वेल. तो आपको मैं कहूँगा कि इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी मेरे पेज और अकाउंट को लाइक और फॉलो कीजिए. वहाँ पे मैं मोस्टली पोस्ट लगाऊंगा जब मैं कोई लाइव सेशन करने जा रहा हूँगा एक दो दिन पहले, ठीक है? तो आपको लिंक चाहिए होगा, डेफिनेटली आप कहेंगे कि लिंक नहीं मिल रहा. उसके लिए आप मेरे चैनल पे जाइए एजुकेशनल जर्नी में, एजुकेशनल जर्नी के बाद ये नीचे जाइए अबाउट पे जाइए, जहाँ पे अबाउट एंड देन क्लिक ऑन इंस्टाग्राम, सो यू कैन सी माय इंस्टाग्राम, एंड क्लिक ऑन फेसबुक, सो यू विल सी माय फेसबुक अकाउंट और फेसबुक पेज. लाइक, सब्सक्राइब एंड फॉलो, तो तीनों ऑप्शन आपको चेक कर देनी चाहिए ताकि इन केस ऑफ एनी
urgent live sessions, or even if you have any questions, you can directly send a message and you can expect some answers. बट टाइम का ध्यान रहे क्योंकि टाइम कोरिया में है हम, तो टाइम काफी हमारा एडवांस होता है. 4 hours वी आर एडवांस. आई एम गोन अप्लाई फॉर टॉपिक 2 टेस्ट दिस अक्टूबर. कैन आई पास टॉपिक 2 बाय माई स्टडी विद अ ग्रुप. इजी है श्रुति दास. मेरे दो दोस्त हैं जिन्होंने ये टॉपिक लेवल 3 भी किया है सेल्फ स्टडी से. बस ये है कि आपको उनकी बुक्स अगर कहीं से मिल जाए फॉर्म, मतलब उनका जो पैटर्न है वो आपको पता चल जाए तो दैट इज गुड. आई डू नॉट नो ये कहाँ से मिलेगा. स्टडी इन कोरिया की जो वेबसाइट है इसके अंदर भी अगर आप जाएं तो कोरियन लैंग्वेज और इस तरह के बहुत सारा मटेरियल पड़ा हुआ है. आप किसी यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है या यूनिवर्सिटी का मटेरियल गूगल करें कोरियन लैंग्वेज के लिए जो होते हैं यहाँ पे पढ़ाते हैं, वो अगर बुक आपको मिल जाए सॉफ्ट फॉर्म में तो दैट विल बी अ ग्रेट हेल्प फॉर यू. तो पास करना कोई मसला नहीं है. टॉपिक लेवल 3 तक आप जा सकती हैं बाय योर सेल्फ इन 6 months. आप आई होप के कोरियन ड्रामास या मूवीज भी देखती होंगी, और अगर वो आपको थोड़ा बहुत समझ आने लग गई जब, तो वो तो फिर आपका बहुत एडवांस हो जाएगा लेवल. लेकिन स्टार्ट में आपको ग्रामर और स्ट्रक्चर, सेंटेंस स्ट्रक्चर, वो चीज़ें समझने के लिए आपको रीडिंग करनी पड़ेगी, और कोई एक वेबसाइट या एक यूट्यूब चैनल और इस तरह की चीज़ों को फॉलो कीजिए रोज़ाना. और वोकैबलरी मेन चीज़ है. स्ट्रक्चर और वो सारी चीज़ें तो आप कर लेंगी, लेकिन वोकैबलरी के लिए आपको थोड़ी प्रैक्टिस और लिसनिंग और रीडिंग चाहिए होगी. तो इट्स ईजी, नो प्रॉब्लम. ज़ियाउर रहमान कश्मीरी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. इंस्टाग्राम में सर आप अपनी जर्नी का फ़ोटो भी डाली. जी जी जी, मैं अपनी जर्नी का फ़ोटो डालता होता हूँ आज, क्योंकि मोस्टली मैं सुबह 7 बजे घर से ऑफिस के लिए निकल जाता हूँ. 2 hours ट्रैवल टाइम है ऑन अ सबवे, और यू कैन से अ ट्रेन विद इन द, इट इज़ कनेक्टिंग 3 or 4 सिटीज. सो आई एम ट्रैवलिंग एवरी डे इन मॉर्निंग एंड इन इवनिंग. सो वन साइड ट्रैवल इज ऑलमोस्ट 2 hours, एंड आई लीव माई होम एट 7 AM, देन आई रीच to my office at 9 AM, then until 4 or 5 PM I am working, and then after that I come back. तो ये मेरी जर्नी होती है जिसके अंदर एक रिवर है वहाँ पे, वो बहुत प्यारा सीन होता है सब मोटिवेशन के लिए. वो सबसे अच्छा लगता है पॉइंट मुझे, तो मैं वो डालता हूँ. और कुछ और भी हैं वो शेयर करते रहेंगे. अगर आप लाइक सब्सक्राइब फॉलो करेंगे इंस्टाग्राम पे तो देन आई विल पोस्ट डेफिनेटली. सर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे ही अपडेट देती रहिए. आपका धन्यवाद कि आपने सब्सक्राइब किया, आपने शेयर किया, लाइक किया, फॉलो किया और कमेंट्स किए, तो ये शुक्रिया आपका. और आपका जब भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं और मैं आंसर करता रहूँगा. सर आई हैव रिप्लाई फ्रॉम कोरियन प्रोफेसर बट ही इज़ अबाउट यूनिवर्सिटी टेस्ट एंड स्कॉलरशिप टाइप. आई एम सो कन्फ्यूज. He is about university test and scholarship. ज़ियाउर रहमान कश्मीरी भाई आप क्या कहना चाहते हैं मुझे समझ नहीं है. आपके पास प्रोफेसर का रिप्लाई है, ठीक है. अब वो आपको क्या कह रहा है, ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप के लिए आपको अप्लाई करने का कह रहा है, या आपको कह रहा है कि यूनिवर्सिटी के एडमिशन के लिए अप्लाई करो और फिर देखेंगे. तो अगर ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप के लिए कह रहा है तो फिर डेडलाइन बहुत करीब करीब है, मतलब 15-20 मार्च तक हैं. तो आपको डॉक्यूमेंट्स जल्दी से बनाने और सबमिट कराने यूनिवर्सिटी को डायरेक्टली, ठीक है. और अगर आपका वो किसी और, आपको ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप के लिए उसने अगर मेंशन नहीं किया तो फिर उसके साथ कन्वर्सेशन में रहें, उसको थैंक यू सो मच कहें, और आप लिखें कि मैं आई एम गोइंग टू अप्लाई फॉर द एडमिशन व्हेन द एप्लीकेशन विल ओपन एट ऑन द यूनिवर्सिटी वेबसाइट और समथिंग. और अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कीजिए, जैसे ही उस यूनिवर्सिटी के एडमिशन्स ओपन हों तो फटाफट आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कीजिए और एप्लीकेशन सबमिट कीजिए. अगर एप्लीकेशन फीस है तो वो भी सबमिट कीजिए, और फिर एक्सपेक्ट कीजिए कि आपका एडमिशन हो जाएगा इंशाल्लाह. अगर एडमिशन हो जाता है तो फिर आपको प्रोफेसर बताएगा कि आप जब आएंगे तो मैं आपको स्कॉलरशिप वगैरह दूंगा या ये वो, या जब आप एप्लीकेशन सबमिट कर देंगे फिर आप डिस्कस कर सकते हैं प्रोफेसर से कि उसे
कि आई एम वरीड अबाउट द लिविंग एक्सपेंसेस एंड द स्कॉलरशिप अमाउंट, डू यू हैव एनी फंडिंग और समथिंग फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और समथिंग, तो फिर वो इजी हो जाएगा. लेकिन ये पॉजिटिव साइन है कि आपको रिप्लाई आया है पॉजिटिव, दैट इज गुड. यस आई हैव एस एन यू बुक पीडीएफ, दैट इज द बेस्ट वन इन द कोरिया. आई थिंक एस एन यू, ये बहुत फेमस है, मोस्टली पीपल फॉलो इट एंड दे सेल्फ स्टडी इट एंड दे कैन पास और दे पास द टॉपिक लेवल 2 और 3 इजीली. तो एस एन यू, योनसे, कोरिया यूनिवर्सिटी, हानजंग यूनिवर्सिटी, इनकी जो बुक्स है तो मैंने देखी हुई है, वो बहुत अच्छी बुक्स हैं. आप कोई भी एक यूनिवर्सिटी की बुक फॉलो कीजिए तो स्टेप बाय स्टेप उसको कंप्लीट कर लीजिए, तो आपका टॉपिक लेवल 2 तक तो इजीली आ जाएगा. सर जी, फॉर्म 1 के नेक्स्ट पेज पर प्रीवियस डिग्री का पूछा है, तो वो मेरा रिजल्ट जीपीए में नहीं है, तो वो ऐसे ही अटैच कर दूं रिजल्ट कार्ड? जी, आप ऐसे ही अटैच कर दीजिए और यहाँ पे अपना लिखिए, मार्क्स लिखिए, लाइक आपके 78% या आपके यहाँ पे फॉर एग्जांपल 400 मार्क्स आउट ऑफ 800 एंड देन 600 मार्क्स आउट ऑफ 800 एंड 700 मार्क्स आउट ऑफ 800 एंड 730 आउट ऑफ 800 एंड देन राइट दी परसेंटेज, ओवरऑल परसेंटेज, कैलकुलेट दी 4 ईयर परसेंटेज और 2 ईयर परसेंटेज जो भी आपकी बनती है. और जीपीएस में 1 ईयर 2 ईयर में तो जीपीएस नहीं है, हमारे सेमेस्टर सिस्टम है और अभी मैंने 3 सेमेस्टर कंप्लीट किया है. सही है, कोई मसला नहीं है. 3 सेमेस्टर आपने कंप्लीट किए हैं ना, तो आप यहाँ पे लिखेंगी आपका केस थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है. 1 2 3 4, 1 2 3 4, आपको यहाँ पे जो है अपनी बीएससी की डिटेल देनी होगी और यहाँ पे आपको एमएससी की डिटेल देनी होगी. ठीक है, एमएससी का 1st सेमेस्टर, एमएससी का 2nd सेमेस्टर, एमएससी का 3rd सेमेस्टर, एमएससी का 4th सेमेस्टर, जहाँ तक आपके पास रिजल्ट है वहाँ तक आपको मेंशन करना होगा. हाँ, सर्वे वाली फोटो अच्छी थी, नाइस व्यू, थैंक यू. सर जी, मैंने बीजीयू में अभी 3 दिन पहले 3rd सेमेस्टर में टॉप किया है. कंग्रेचुलेशंस, पार्टी तो बनती है. ये मैं हूँ, ये मेरे व्यूअर्स हैं और यहाँ पे क्वेश्चन आंसर हो रहा है. ठीक है, पार्टी नहीं हो रही. पार्टी का टाइम तब आएगा जब किसी का एडमिशन हो जाएगा स्कॉलरशिप. ठीक है, तो फिर जो बंदा कोरिया आएगा तो फिर शायद भूल जाएंगे कि भाई सर को क्या पार्टी देनी है. पार्टी हो रही है फिलहाल. क्वेश्चन आंसर सेशन चल रहा है जी, ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप के लिए और यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए. तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आर रिलेटेड टू ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप प्रोग्राम एंड आई एम ट्राइंग टू आंसर योर क्वेश्चंस फॉर द रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स, रिक्वायरमेंट्स, प्रोसीजर, हाउ यू कैन फिल द फॉर्म एंड ईच एंड एवरी क्वेश्चन फ्रॉम वेरी बेसिक्स टू द एडवांस लेवल. श्योरिटी दास, आई होप आपने सबने सुनी होगी वो वीडियो, पार्टी हो रही है. तो शायद मौका मिल जाए, पार्टी हो रही है. अगर आप में से किसी स्टूडेंट या व्यूअर्स या लाइक स्कॉलर का स्कॉलरशिप हो जाता है यहाँ पे, तो फिर हम पार्टी करेंगे. बट डू नॉट आस्क मी फॉर द पार्टी, बेटर टू इनवाइट मी फॉर द पार्टी. सही है. यस, इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चन, रिफत बतूल और श्रीति दास और रंजना, सुबी, जियाउर रहमान भाई, प्राउड इंडियन अंजी, एनीवन, प्लीज राइट योर क्वेश्चन और आस्क मी एनीथिंग अबाउट स्कॉलरशिप और स्टडी, एजुकेशन एंड लाइफ इन कोरिया, सो दैट आई कैन आंसर योर क्वेश्चन. क्योंकि वीकेंड चल रहा है तो आई एम हेयर टू आंसर योर क्वेश्चन, इसलिए सुबह छुट्टी है. इंस्टाग्राम आईडी क्या है सर? इंस्टाग्राम आईडी के लिए आपको जाना होगा मेरे यूट्यूब चैनल पर. ये देखिए, मेरे यूट्यूब चैनल आ गया, यहाँ पे पार्टी करेंगे हम. इस यूट्यूब चैनल के यहाँ पे आप अबाउट में क्लिक कीजिए
और ये डाउन जाइए, यहाँ पे इंस्टाग्राम ये ब्लू सा लिखा हुआ है, ठीक है, यू कैन सी इट। सो इस पे क्लिक कीजिए तो आपको इंस्टाग्राम का यहाँ लिंक ओपन हो जाएगा। फेसबुक पे क्लिक करेंगे तो फेसबुक का पेज भी ओपन हो जाएगा। तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए और फेसबुक पे भी लाइक कीजिए। मैं देख रहा हूँ भाई कोई आता है लाइक करने के, नहीं आता लाइक। अभी मैं ओपन करता हूँ। ओके, मैंने ओपन कर दिया इंस्टाग्राम पे, तो फिलहाल कोई नहीं आया। एक दो लोगों ने आज लाइक किया है, तो उनमें से कौन कौन है? आई थिंक नाम डिफरेंट है आपके यहाँ पे यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे। सो आई डू नॉट वांट टू मेंशन द नेम्स, बट यस। तो फेसबुक पे चेक करते हैं, फेसबुक पे कितने लोगों ने कोई नया हमें सब्सक्राइब या व्यू किया, लाइक किया है। तो उसमें तो आज कोई भी नहीं है अपडेट हुआ फिलहाल। आप लोग लाइक नहीं कर रहे? फेसबुक पे जाएं जरा, आप फेसबुक पे और शेयर करें ना वीडियोस, जो पहली वीडियोस हैं और पिक्चर्स भी लगाई हुई हैं, कुछ खूबसूरत से नज़ारे मेरे सफर के, तो उनको शेयर कीजिए। सबवे का सीन देखिए, यहाँ पे सबवे जाती जाती देखी गई है जी। और नोटराइज कैसे कराना है डॉक्यूमेंट्स, और सुबह जब मैं यूनिवर्सिटी जा रहा हूँ तो ये एक पिक्चर ली है, उस टाइम सनराइज क्या सीन है, बहुत प्यारा सा। और कुछ स्कॉलरशिप भी मैं पोस्ट करता हूँ, लाइक अगर प्लांट एंड सोयल साइंसेस से आप हैं, तो मैंने अभी 2-3 दिन पहले एक स्कॉलरशिप वहाँ पे पेस्ट की है जो कि यूरोपियन कंट्रीज का था। तो इसी तरीके से मैं मतलब अपडेट्स जो डेली हैं वहाँ पे कुछ ना कुछ प्रोवाइड करता रहता हूँ, तो आपको वहाँ से मज़े मज़े की चीज़ें भी मिलेंगी और आपको स्कॉलरशिप के रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी मिलेंगी फेसबुक पर भी। और इंस्टाग्राम पे ज़्यादातर होता है जी थोड़ा सा पहाड़ी शाड़ी, तो वहाँ पे जी आ गया आ गया। आपके लाइक सारे हैं कुछ अभी, सही हो गया। यस, आई कैन सी सम फॉलोअर्स, न्यू फॉलोअर्स, एंड आई कैन सर जी पेज नंबर 33 पर जो लास्ट 3 ऑप्शन हैं एम्प्लॉय वाले वो बता दें। पेज नंबर 33 पर कौन सा पेज? 32। ये आपसे रिलेटेड नहीं है, ये वाले नहीं है आपसे रिलेटेड। ये हर चीज देखे ना, हर फॉर्म के अंदर हर चीज आपसे रिलेटेड नहीं है। जो आपसे रिलेटेड नहीं है, जिसके बारे में आपके पास कुछ भी नहीं है, उसको आपने एम्प्टी छोड़ देना, या सिर्फ स्मॉल क्रॉस लगा दी, या छोटे छोटे क्रॉस, ठीक है, क्रॉस क्रॉस क्रॉस, और सिंपल एक लाइन ऐसे लगा दीजिए। और प्रीवियस विजिट्स टू कोरिया, आप कोरिया नहीं आए कभी, तो आपको यहाँ पे भी क्रॉस लगा देना है। और आपके पास कोई कोरियन अवार्ड या स्कॉलरशिप भी पहले नहीं है, तो ये भी आपने लगा देना है क्रॉस। और यहाँ पे आपने लिखना है ईयर 2021, मंथ 03, एंड डेट वाट एवर, टूडे इज 05। तो आपको 05, आपके पास 5 मार्च है, मेरे पास 6 मार्च शुरू हो चुका है। तो आपका यहाँ पे एप्लीकेंट्स नेम होगा लाइक रिफत बतूल, और बतूल रिफत, एंड देन साइन। सर मेरा हो, मैं सब स्क्राइब को पार्टी दूं, इंशाल्लाह हो जाएगा जियाउर रहमान कश्मीरी भाई। और स्कॉलरशिप के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि गिव अप नहीं करना। स्कॉलरशिप किसी का एक सेमेस्टर में पहली ट्राई में हो जाएगा, किसी का 2 ट्राई में हो जाएगा, कोई बहुत अनलक्की हुआ तो 3rd ट्राई में हो जाएगा। लेकिन अगर आपने अच्छे डॉक्यूमेंट्स बना ली हैं तो आपका स्कॉलरशिप इंशाल्लाह ज़रूर हो जाएगा, ठीक है। तो गिव अप आपको नहीं करना होता, ये बहुत सब्र तहमल से काम लेना होता है। आपने डटे रहना है, जमे रहना है, सचिन की तरह लंबी इनिंग खेलनी है, ठीक है, विराट कोहली की तरह अग्रेसिव भी खेलनी है, लेकिन आपको लंबे समय तक खेलना है। तो लंबे समय तक आप जब खेलेंगे तो आपके चांसेस बढ़ेंगे, आपको अपनी इम्प्रूवमेंट भी लानी है। जैसे एक क्रिकेटर्स होते हैं, तो क्रिकेटर जब एक इनिंग्स में नाकाम हो जाता है तो वो जाता है नेट में, तो प्रैक्टिस करता है। उस प्रैक्टिस के दौरान वो अपने प्रीवियस वीडियोस भी देखते हैं कि यहाँ पे मुझे कौन सी खामी या कौन सी वीकनेस है जिसपे मैं आउट हो गया या मुझसे स्कोर नहीं हो पाया। तो आपको अपने फॉर्म्स फिल करने के बाद, अगर इन केस आपका नहीं होता कहीं पे स्कॉलरशिप,
then you have to look on your or check your forms or documents and remove your mistakes or correct your mistakes and apply again. So never give up or आप लगे रहें. हर सेमेस्टर में यहाँ पे स्कॉलरशिप डिफरेंट तरह के अनाउंस होते हैं और उनमें आप अप्लाई कीजिए ज़रूर. आई हैव नेट सर्टिफिकेट, उसे भी डॉक्यूमेंट के साथ अटैच करना चाहिए क्या? जी आप कर दीजिए, दैट इज गुड वन. आपको आप एट द एंड ऑफ डॉक्यूमेंट्स आप लगा दीजिए, सब डॉक्यूमेंट्स के बिल्कुल एंड पे जाके जब रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं वो हो जाए उसके एंड पे आप ये लगा दीजिए फोटोकॉपी, तो दैट इज गुड. आई होप कि हमारे जो कंट्रीज है इसमें क्रिकेट की एग्जांपल अगर दी जाए तो लोगों को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आती है. ठीक है, तो आपको लंबे समय तक इनिंग्स खेलनी होगी स्कॉलरशिप अगर हासिल करना है तो. और अगेन आगे जब आप MS और PhD में, खसूसा PhD में जब आप आएंगे तो PhD में भी यही है कि आपको पिच पे रहना ज़रूरी है क्योंकि बहुत टफ टाइम आता है स्टडी के दौरान, रिसर्च के दौरान. मेंटली टफ होना चाहिए आपको. थैंक यू सो मच सर, बहुत बहुत शुक्रिया. यू आर वेलकम. व्हाट काइंड ऑफ वॉलंटियर सर्टिफिकेट इज मोस्ट वैल्यूएबल? What kind of, like, it depends on your field. Like, if you are from a social welfare department or something, then if you have any certificate from any NGO or community representative or something for your services to the community or to this, like, society, that is the good one. तो आपको वो अच्छा रहेगा. आपकी फील्ड से रिलेटेड जो भी किसी तरीके से वहाँ पे हो सकता है, फॉर एग्जांपल अगर आप टूरिज्म और डिपार्टमेंट में अप्लाई कर रहे और आपने कोई टूरिज्म प्रमोशन किसी कंपनी, किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी NGO के लिए काम किया हुआ है और आपके पास कोई सर्टिफिकेट है तो आपको वो ज़्यादा मतलब बेनिफिट देगा. सही है. NOC फॉर फॉर्म 15. This is applicable for only relevant applicants, certificate of employment. So for general candidates, it is not required. But I can check it, certificate of employment, like control C and control F. ओहो ये क्या हुआ. तो कंट्रोल एफ कीजिए, कंट्रोल वी कीजिए. यहाँ पे वाई ये क्या है, टूल्स को फिनिश कीजिए और यहाँ पे यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम कर रहा है PDF. मैं अभी आपको एक मिनट में चेक करके बताता हूँ. ज़ियाउर रहमान भाई आप अपना क्वेश्चन लिखे ना इधर YouTube पे, बिकॉज YouTube पे मैं इसलिए आपको आंसर करना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं डायरेक्ट आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ स्क्रीन शेयर और इस तरह की चीज़ों से, तो दैट इज़ एक्चुअली द बेटर ऑप्शन फॉर यू. आप मुझे Facebook पे आई थिंक मैसेज कर रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ Facebook यूज़ करना मुश्किल है बल्कि नामुमकिन है. तो यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ एप्लीकेट एम्प्लॉयमेंट सर्च करता हूँ मैं. टीचिंग सब्जेक्ट क्लियरली इंडिकेटेड, सो इफ इट इज रिलेटेड टू आई थिंक द टीचर्स लाइक हु आर टीचिंग कोरियन लैंग्वेज और दैट प्रोग्राम. That is a different program. Let me check actually if you are considering any other thing here.
Yes, just a minute. I will answer your questions. Quota for Korean language teaching professionals. So for India, there is one scholarship available for Korean language teaching professionals. Yes, then you need this one. If you are targeting this quota, Korean language teaching professional, then you need this one from your department or your university or your school or something. And here you will check this option, not these four, Korean language teaching professionals. So it is different, I think. I do not know exactly what kind of this training or something professionals. इसके बारे में मुझे ज़्यादा मालूम नहीं है. मुझे साइंस रिसर्च और जर्नल के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है, अच्छी इन्फॉर्मेशन है और वो क्लियरली मेंशन भी है, लेकिन इस खाते में इतने ज़्यादा डिटेल्स नहीं गिवन, इसलिए मैं कुछ ज़्यादा इस पे कमेंट नहीं कर सकता. बट अगर आप इस चीज़ को टारगेट कर रही हैं, इस एक सीट को टारगेट कर रही हैं, तो देन यू नीड द लेटर और NOC. सर जी, मेरे भाई ने BA किया है तो वो मास्टर के लिए अप्लाई करते? नहीं, वो नहीं कर सकता. रिफत बतूल, मतलब वो रिक्वायरमेंट ही पूरी नहीं है उनकी, तो फिर मुश्किल है. जब तक रिक्वायरमेंट पूरी ना हो फिर बहुत मुश्किल है, फिर नहीं हो सकता. वैसे ही अप्लाई करने का, सारे डॉक्यूमेंट्स पे पैसे लगाएंगे आप, सारी चीज़ें करेंगे, तो आपको बेहतर है कि MA या MSc जो भी करना चाहते हैं वो करें और फिर उसके बाद अप्लाई करें, टारगेट करें. सर, मेरी सिलेक्शन हो गया तो मैंने आपको रियल वाली पहाड़ी देनी है. चले, सही हो गया. अगर नहीं हुआ तो आप दे देना, ठीक है? आप कोरिया आ जाइए, पहाड़ी करेंगे. सर, मैंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है और नेक्स्ट मैं लॉ के लिए अप्लाई करना है, तो इस फील्ड में भी स्कॉलरशिप पॉसिबल है? कोरिया में तो यहाँ पे आपको लिस्ट ऑफ डिपार्टमेंट्स जो है यूनिवर्सिटी के अंदर जाके चेक करना होगा कि यहाँ पे लॉ डिपार्टमेंट क्या है ऑप्शन. अगर है तो आप अप्लाई कर दें. यस, ये देखिए लॉ है, लिबरल आर्ट्स एंड सोशल साइंस में आप अप्लाई करें. ये देखिए इस यूनिवर्सिटी के, ये तो एक यूनिवर्सिटी है ना, फॉर एग्जांपल और भी यूनिवर्सिटीज होंगी. लॉ, पब्लिक लॉ, प्राइवेट लॉ. ये पब्लिक लॉ और प्राइवेट लॉ गया है, मतलब आई डोंट नॉट नो अबाउट दिस थिंग. तो ये आपके पास है ऑप्शन, आप यहाँ पे इस फाइल में जाए ना, ये वाली जो यूनिवर्सिटीज की फाइल है, studykorea.com पे, यूनिवर्सिटी इंफॉर्मेशन के लिए ये वाली फाइल डाउनलोड कीजिए ना, और यहाँ पे क्लिक कीजिए और कंट्रोल F प्रेस कीजिए और यहाँ लिखें लॉ और जो भी आपका डिपार्टमेंट है वो क्लिक, और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, ये आ गया. फिर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, तो इस तरीके से देखते जाइए, नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपके रिलेटेड जो ऑप्शंस है तो वहाँ उसको देखिए और उसकी यूनिवर्सिटी देखिए और फिर उस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कीजिए, ठीक है? अब ये जैसे ये यूनिवर्सिटी है तो इसका ऊपर जाके देखना पड़ेगा यूनिवर्सिटी का नाम. हाँ, नाम यूनिवर्सिटी है, ठीक है? इस यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? हाँ, नाम यूनिवर्सिटी. तो इसमें ला गई जो डिग्री है वो हो रही है ऑफर. सर, ही हैव इंटर्नशिप फ्रॉम फ्यू ऑर्गेनाइजेशन, विल दैट बी मेंशन इन अवार्ड्स? इट इज नॉट एग्जैक्टली द अवार्ड, बट इफ यू वॉन्ट टू मैंशन एंड यू थिंक इट इज रिलेटेड टू योर स्टडी प्रोग्राम एंड इट कैन गिव यू सम एज, देन यू शुड राइट हेयर. बट अगर वो आपकी फील्ड से रिलेटेड डायरेक्ट नहीं है तो फिर इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं होगा. ये डिपेंड करता है आपके, वही बात है कि फील्ड पे, और फिर आपके पास जो सर्टिफिकेट है वो कितना एक रिलेटेड है. सर, आई हैव फिनिश्ड मास्टर डिग्री इन केमिस्ट्री, आई वांट PhD, हाउ कैन आई डू गो विद यूनिवर्सिटी ट्रैक? हाउ यू कैन गो विद यूनिवर्सिटी ट्रैक? सर्च द यूनिवर्सिटी विच इज ऑफरिंग द केमिस्ट्री डिपार्टमेंट और केमिस्ट्री डिग्री इन केमिस्ट्री फॉर द PhD एंड डायरेक्टली सेंड यूर डॉक्यूमेंट्स टू द यूनिवर्सिटी. दैट्स द सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन फॉर यू. संतोष बोहारा,
यस आई थिंक। तो आपको यूनिवर्सिटी के जो ट्रैक है उसके लिए यूनिवर्सिटी को डायरेक्ट अपने डॉक्यूमेंट्स हार्ड फॉर्म में भेजने होंगे, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स, अपने रिकमेंडेशन लेटर्स और सारी चीज़ें, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपको ये सिंपल अगर आप पूछ रहे हैं तो यही प्रोसीजर है, लेकिन अगर आपको कंप्लीट डिटेल चाहिए तो फिर आप मेरी नेक्स्ट जो 2 आवर्स वाली वीडियो है वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा, उसमें सारी डिटेल्स बिल्कुल डिस्कस की है। सिंपलेस्ट यही है कि आपको यूनिवर्सिटी चूज करनी है जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं, और उसके बाद फॉर्म फिल कीजिए। फॉर्म फिल करके उस यूनिवर्सिटी की डेडलाइन चेक कीजिए, उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको डेडलाइन नजर आएगी उसकी, तो उस डेडलाइन से पहले पहले आपके डॉक्यूमेंट्स उस यूनिवर्सिटी के ऑफिस में पहुंच जाने चाहिए। ये सिंपलेस्ट है मतलब तरीका। बाकी डॉक्यूमेंट्स कैसे बनाने हैं, कौन सा डॉक्यूमेंट्स क्या कैसे चाहिए, वो पिछली जो वीडियोस हैं वो आपको देखनी पड़ेंगी। उन सारी वीडियोस में यही चीज़ें हमने एक्सप्लेन की है कि सारी डिटेल क्या, कौन सा डॉक्यूमेंट्स कैसे आप राइट करेंगे, हाउ यू कैन राइट योर पर्सनल स्टेटमेंट, हाउ यू विल राइट योर स्टेटमेंट ऑफ पर्पस और स्टडी प्लान, एंड हाउ यू कैन गेट द योर डॉक्यूमेंट्स और रिकमेंडेशन लेटर्स, एंड व्हाट इज द नोटराइज डॉक्यूमेंट, व्हाट इज ओरिजिनल डॉक्यूमेंट। सो दीज थिंग्स यू नीड टू अंडरस्टैंड जी। तो इंस्टाग्राम पे आप काफ़ी सारे लोगों ने मुझे फॉलो किया है, लाइक 5 पीपल ने, थैंक यू सो मच। इसी तरह फेसबुक पे भी आ जाइए ज़रा, तो फिर पार्टी शार्टी हो जाएगी। फेसबुक पे भी अगर आप लाइक कर दीजिए, और ये जो वीडियो चल रही है इसको भी एक लाइक दे दीजिए, क्योंकि जब आप एक लाइक देंगे तो हो सकता है कि ये थोड़ी ज़्यादा लोगों तक पहुंचे वीडियो। आई डू नॉट नो बट सम पीपल आल्सो डिसलाइक माई वीडियोज, मे बी बिकॉज ऑफ माई लैंग्वेज प्रॉब्लम, और मे बी दे आर नॉट गेटिंग दी आंसर टू देयर क्वेश्चंस और समथिंग, और दे आर एंग्री विद मी, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेशन तो जारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर आई हैव पिक्स वेयर आई हैव रिसीव्ड अवार्ड ड्यूरिंग माई स्कूल डेज व्हेन आई मेक प्रिंट आउट, कैन आई? नो नो नो, दिस इज नॉट एन अवार्ड। अवार्ड इज अदर, लाइक यू इफ यू हैव अ रियल डॉक्यूमेंट लाइक योर डिग्री और योर सर्टिफिकेट और योर ट्रांसक्रिप्ट, दैट इज दैट अवार्ड, लाइक एवरीथिंग इज मेंशन ऑन दैट वन, एंड यू कैन सबमिट। बट लाइक पिक्चर यू आर रिसीविंग सम ट्रॉफी और सम पेपर, एंड नथिंग इज, नो वन कैन सी द रिटन टेक्स्ट ऑन दैट डॉक्यूमेंट, देन इट इज जस्ट अ वेस्ट। फर्स्ट में प्रोफेसर को कांटेक्ट करना है कि यूनिवर्सिटी डायरेक्ट मेल करना है? फर्स्ट आपने प्रोफेसर को कांटेक्ट करना है। फर्स्ट यू विल कांटेक्ट योर प्रोफेसर इन योर फील्ड एंड आस्क हिम फॉर द ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप प्रोग्राम यू वांट टू अप्लाई, एंड इफ ही एग्रीज टू सुपरवाइज यू एज अ ग्लोबल कोरिया स्कॉलरशिप फॉर योर PhD डिग्री, देन यू कैन अप्लाई फॉर दिस। बट फॉर केमिस्ट्री डिपार्टमेंट आई सजेस्ट यू टू गो फॉर दिस स्कॉलरशिप, दिस इज हाईली पेड, मोस्ट रिलेटेड टू केमिस्ट्री मटीरियल्स, देयर आर ऑलमोस्ट 10 to 12 मेजर्स इन रिलेटेड टू योर फील्ड एंड मोर नंबर ऑफ स्कॉलरशिप्स, बट यू नीड आइल्स स्कोर्स 6 बैंड ओवरऑल फॉर दिस स्कॉलरशिप। सो इफ यू हैव आइल्स then you can apply for this scholarship, and if you do not have IELTS then target this scholarship in next semester, like in September they will again start applications for the next semester, so you should mark the dates for the coming semester, or if you can apply this semester with the IELTS score 6 band overall then you should give a try. Just contact the professor in the UST South Korea. And if you do not know how to find the professors in this university, so check my last 2 videos for the University of Science and Technology scholarship program, and you will get all the
if you have any of these TOEFL, TAPS, TEPS or IELTS, 6 band, 342 or 59 or 79, then you are eligible to apply for this scholarship. I have completed my bachelor's degree in 2019 August, but I am having only the provisional degree certificate. Can I apply with it? Yes, provisional certificate is type of a degree. So if you cannot get the degree, then provisional certificate will work as a degree for you. So you must apply for the Global Career Scholarship Program as well. And I do not know about your major, but if you are from science, engineering or IT field, like technology or bio, physics, chemistry, then you should try for this scholarship as well. So if you do not know about the details of this scholarship, check my playlist for the USD Korea scholarship programs. So you will get all the information related to this scholarship and the application procedure, how you can apply, and what things are important for the scholarship. So start sending emails to professors in your major or in your department, and if any of the professor agrees to supervise you, then you should apply for this scholarship for the PhD. For the master's, you can apply without the consent or the positive reply or the acceptance letter from the professor, but it is always suggested or recommended to have or to contact professors in advance for the supervision. अगर आप लोगों को कोई और भी क्वेश्चन है तो काइंडली राइट डाउन कीजिए, अदरवाइज फिर कुछ टाइम में मैं आपको बाय बाय कर दूंगा। Okay, thank you so much, sir. You are welcome, Geeta Rani, and join us for the live sessions tomorrow as well. And you can ask your questions in the comments on related videos. I have PTE. Can I apply for the graduate degree scholarship program? What is PTE? I do not know, dear Santosh Bohara. Proficiency or something. Thank you so much, sir. Currently, I am an optometrist, will be applying for the master degree in public health. Okay, that's good. And for the public health, you can apply for the Global Career Scholarship Program. Yes, I am waiting for your questions. If you have any question, please write down or ask me about the scholarships in South Korea, or you can ask about documents, what documents are required or something, and you can yes, you can write your questions. आपके questions का इंतजार है, otherwise फिर मैं bye bye tata कर दूंगा. Sir, first 20% in the class requirement जो है वो class. आपको अपने department का head ये certificate दे सकता है, या आपको college या university का जो भी in charge है वो आपको दे सकता है. मोस्टली डिपार्टमेंट का जो हेड होता है वो ये इस तरह का सर्टिफिकेट इशू कर सकता है, या फिर आप वहाँ पे यूनिवर्सिटी से पूछ लें किसी से भी, वो भी आपको वहाँ पे सजेस्ट कर सकते हैं कि किस डिपार्टमेंट या किस ऑफिस से आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा. तो एनी वन इज ओके हु कैन जस्ट साइन एंड स्टैम्प यूर सर्टिफिकेट. सर, व्हाट इज एकेडमिक क्रेडेंशियल, प्लीज गिव सम गाइडेंस. एकेडमिक क्रेडेंशियल्स मीन द
डिग्री एंड द ट्रांसक्रिप्ट, आपकी जो डिग्री होती है वो और ट्रांसक्रिप्ट जो होती है वो एकेडमिक क्रेडेंशियल्स होते हैं, तो आपको वही देने हैं। ये जो चीजें हैं आपके रिलेटेड, मास्टर्स बैचलर्स, ये आपके एकेडमिक क्रेडेंशियल्स हैं, ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में भी गिवन है और बाकी ऊपर भी आपको गिवन होंगी यहाँ पे डिफरेंट चीजें इसके बारे में। तो सिंपली यही है कि आपकी जो डिग्रीज और ट्रांसक्रिप्ट्स हैं वही क्रेडेंशियल्स हैं आपके। यस, आई होप कि आपको समझ आ गई है कि ये क्या चीज है। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप लिख दीजिए, अदरवाइज मुझे बता दीजिए, फिर मैं साइन ऑफ कर जाऊंगा। सो आई थिंक यू डू नॉट हैव एनी क्वेश्चन, तो मैं आपको कहूँगा बाय बाय, टाटा, अल्लाह हाफिज, और फिर मिलेंगे नेक्स्ट लाइव सेशन में। सही है जी, थैंक यू सो मच फॉर फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम एंड प्लीज लाइक माय फेसबुक पेज एंड आल्सो लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड शेयर इट ऑन योर प्रोफाइल्स लाइक योर इंस्टाग्राम स्टोरीज, योर फेसबुक पेजेस और फेसबुक प्रोफाइल्स एंड फेसबुक स्टोरीज एज वेल, इवन यू कैन शेयर इट ऑन व्हाट्सएप ग्रुप्स और समथिंग। थैंक यू सो मच, टेक केयर, स्टे सेफ, स्टे होम, बाय बाय।